Welcome everybody. Thank you for joining us. I see a lot of people have already joined us. Thank you so much. और ये जो मनीषा जी ने चक्कर लिए 31, मैं गिन रहा था उंगलियों पे 31 चक्कर. मैं तो शायद दो तीन में ही बेहोश हो जाऊं. But ये भी एक रियाज है बहुत जबरदस्त. And I'm glad to say that this happens to be the first live session of Manisha ji, and I'm so happy and so glad and so pleased to be hosting it. And Manisha ji ke bare mein aap jante hain, she's an accomplished Kathak performer from Jaipur Gharana. She's also a national awardee and of Ustad Bismillah Khan Yuva Puraskar in 2009. And she runs her own Khanak Music, Khanak Institute of Dance. And she also teaches Kathak at Gandharv Mahavidyalaya, the very prestigious Gandharv Mahavidyalaya. And they have the Khanak Institute has a branch in Delhi as well as Kerala. Let's not wait more and let's invite Manisha ji into the chat room. मेरा ये dialogue पुराना होता जा रहा है, but तालियां तो बजनी चाहिए ना. नमस्कार Manisha ji, thank you so much for joining us. नमस्ते इन्हीं जी. नमस्कार जी. Best things in life happens with and sharing of thoughts. So I'm so happy to be in this discussion. Thank you for inviting me. My pleasure, my pleasure. As I said, as I also said to Sanjukta ji when I invited her and a couple of others, ke maine kaha main bahut dar dar ke message bhej raha tha ki mujhe pata nahi jawab kya aayega. You know, message bhej ke fir aankhein band kar lo aur fir sochte raho ki ab ye kya aayega, ab ye kya, kyunki you know, I'm no interviewer, I'm no professional wo ki main kya kar raha hu aur kaise kar raha hu. But thank you so much for accepting and I'm so glad to hear ke ye aapka first Facebook live hai and mere saath, and thank you so much for so this is the first time and this so is the nice first time wow. here with you. I'll just quickly post some messages. Namaskar Ini ji. Murad bhai ne likha, adab Ini bhai. Manisha Naik ji, aapka swagat hai, khushamadid. मेरे ख्याल अकेडमी से महुआ जी हैं, सो शी इज सेइंग नमस्कार एंड वेलकम मनीषा नायक जी. थैंक यू महुआ जी. मालविका शर्मा, आई थिंक शी इज योर डिसाइपल, शी सेज ये, वेरी गुड. वेलकम मालविका, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग. प्रीति शर्मा सेज नमस्ते मैम. एंड मतलब अब तो ये एक्चुअली वेलकम मैसेजेस तो आते जाएंगे पर मैं पढ़ता रहूंगा तो हम एक घंटा हो जाएगा और फिर हम कहेंगे अच्छा जी भूख लगी है, खाना खाते हैं चल के. बट थैंक यू एवरीवन फॉर जॉइनिंग, थैंक यू फॉर वेलकमिंग मनीषा जी. इससे पहले कि मैं भूल जाऊं, आपने जैसे बताया ये फर्स्ट, देयर इज अ यू नो, मैंने बहुत साल बहुत लोगों को शूट किया है. आई मीन दिल्ली में मैंने, आई हैव आल्सो सीन योर परफॉर्मेंस, आई फोटोग्राफ्ड यू एट, स्पेशली मैंने आपको फर्स्ट टाइम मेरे ख्याल तर्पण पे शूट किया था, गंधर्व महाविद्यालय का जो 75 ईयर्स सेलिब्रेशन था. हाँ जी, उसमें जिसकी ये वीडियो थी अभी जो पहले जो हमने दिखाई है, दैट वीडियो इज फ्रॉम देयर. हाँ जी, जहाँ पे गीता चंद्रन जी वॉज यू नो, पद्मश्री गीता चंद्रन जी वॉज योर मेंटर. हाँ जी, आई रिमेम्बर दैट. इट वॉज अ वेरी यूनिकली डिजाइंड इवेंट. I mean, जिन्होंने भी आरुषि, I'm sure आरुषि साबनी, पंडित मधु मुद्गल जी and all the team must have done, you know, all the research and all that. And आप आपके बारे में जो मैंने research करी थी उसके बाद उसमें ये what I found out was कि you are a very mysterious person and very introvert.
कि आप ज्यादा बोलती नहीं है, आप ज्यादा बात नहीं करती, तो मैं खुद भी डर गया। मैंने कहा ये ना हो कि सारी इंटरव्यू में मैं ही बोलता रहूं और आप थैंक यू एंड नमस्कार ही करती रहें। सो मैं ज्यादा ना बोलते हुए मैं आई वुड लाइक टू यू नो बिकॉज दिस इंटरव्यू सेशन जो मैं करता हूँ, जो मैंने मुराद भाई और महुआ जी के कहने पे यू नो स्टार्ट किया, इट्स ऑल अबाउट knowing the journey of a dancer, jinko maine shoot kiya hai, jinko you know who are stars in their own rights and who perform a lot and sab jante hain jinko, to main lekin mujhe sirf itna hi pata hai ki you know aapne Pandit Rajendra Gangani ji se sikha hai, that's all I know. Mujhe kuch nahi pata ki aapka do you belong to a family of musicians or dancers or artists or you the first one in the family, to aapka jo you know जो जर्नी स्टार्ट होती है वो कहाँ से होती है, कैसे होती है? I'd love to hear about that from you. Yeah, it's my privilege to share here that I was born in a family where art, music, dance was a part of life. अपने मदर श्रीमती मधुमाला नायक जी को बचपन से हिंदुस्तानी वोकल गाते हुए सुना. Watching my father, who's by profession he's an engineer in BSNL. But he used to play Hawaiian guitar and then magic shows because we are Bengali. He worked with PC Sarkar. So at the age of 3, I was on stage with him, accompanying him like that. And my sister, Momala Nayak ji, she's also a Kathak dancer. So I know. Watching all of them. And my formal training, which started 6 years ago, जो कि पटना में श्री नागेंद्र प्रसाद मोहिनी जी के अंदर मैंने सीखना शुरू किया. एंड देन आफ्टर 4 इयर्स वी मूव टू अंबाला कैंट बिकॉज़ ऑफ माय फादर श्री ओमी कुमार नायक सेज पोस्टिंग जॉब वी हैड टू मूव एवरी 4 इयर्स. सो इट वाज एन आर्मी एरिया सो देयर वर नो टीचर्स देयर फॉर टीचिंग कथक. सो देन ही अपॉइंटेड वन टीचर श्री मदन मनोहर शर्मा जी फ्रॉम चंडीगढ़ प्राचीन कला केंद्र टू ही यूज्ड टू कम वंस इन अ वीक टू टीच अस. And there I continued my vocal, Hindustani vocal training under Shri O.P. Gupta ji of Indore Gharana. In 1994, I came to Kathakendra in Delhi and joined Kathakendra. And kyunki maine dono hi gharane, Lucknow Gharana, Jaipur Gharana, dono hi, because there was no gharana at all. We were learning Kathak, I can say like that. So Indeed. When the interview happened, so they asked me, kaun se class mein aapko jana hai ya kaun sa seekhna hai? So I like that footwork, that dynamism, that energy of Jaipur Gharana. So I said, Jaipur Gharana mein jana hai. So then they put me in Guruji, Shri Rajendra Gangani ji's class. And Achha. For 8 years, I learned there. I completed my post-diploma in 2002. And then after I started working in this field as a soloist, as a performer, then choreographer, like that. And in 2007, there was a program where I and Arushi both were performing. It was for the President of India and President of China. There was some occasion of ICCR. And वहाँ पे मनीषा मुद्गल जी ने कार्यक्रम के बाद मेरे पास आके उन्होंने बोला कि मनीषा आप गंधर्व में सिखाओगे. So it was like so such an honor to be part of to hear that I can be a part of Mahavidyalaya. So from there on, from 2007, I started working there. And it was a milestone, I would say. It was a total turning point because Kathakendra mein a different kind of teaching, learning. I got my Kathak training and everything. But Gandharv ka mahol bilkul alag hai. The discipline, the sincerity, the modesty. Jitna itne matlab music ka gharana hai, kehna chahiye music ka pura heaven hai. Aur Madhvi Didi, Madhub ji, sabhi log इतने अच्छे उम्दा कलाकार हैं और कितने होते हैं ना, कहते हैं कि जिस पेड़ में बहुत फल लगे होते हैं वो झुक सकता है, जो खाली होता है वही तने की तरह खड़ा रहता है, कुछ ही नहीं होता है. तो इतना बढ़िया ढंग से वहाँ पे ये डिसिप्लिन और ये चीजें सीखने को मिली. एंड देन आई रियली आई एम ग्रेटफुल टू माधुब जी एंड माधु दीदी एंड मनीषा जी फॉर ट्रस्टिंग मी एंड गिविंग मी दिस फ्रीडम टू वर्क. So I kept on working. I performed in different festivals, Malar Festival, Ananya Festival, and different festivals. Jee. And I thought that ki khud ki bhi ek identity kuch ek hona chahiye. Manisa Nayak ke roop mein ek soloist group mein kar rahe hain, but I should work more also with people. So at that time, I thought of opening up my institute, Kathak Institute of Performing Arts, in Delhi. And my husband is from Kerala. He is a light designer.
Light design. Yeah, we have a studio there, a small auditorium there at Kerala and at Trivandrum. So then I open one branch in Trivandrum also. So every month I go there for a week and then I take classes. So this way, this is happening. This journey is going on. So that's it. Wow. And you travel every week. I mean, every month for 1 week to Kerala to teach. Every month I go for a week. So I manage here Gandhar classes and then Connect Delhi also I look after. And for a week, every month I go to Trivandrum to take care of the classes there. Wow, that's amazing. Kuch aur logon ne hame join kiya who are saying namaste, Anada, Vini bhai and Monisha ji, Fateh bhai saying. Bye. Thank you. Anand Maheshwari ji says a good choice of guests tonight, Ini bhai, Mahua Shankaran, Murad Ali Khan ji. Thank you so much, Anand ji. As I said in the beginning, main to sabko hi message karte hue bahut darta hu. But they're too kind. Shitij Mathur bhai is here. Monisha ji ko namaskar. Aur aapko unhone namaskar kiya aur mujhe pranam kar rahe hain. Shayad main umar mein bada hu isliye. Yeah, meri daadi safed hai. Acha. Shoaib Hasan ji says, Adab Vini bhai, Manisha ji. Are Dhirendra bhai is also there. Acha, haan, and shared his, he says, Namaste Didi and Ini ji. Namaste Dhirendra bhai, thank you so much for joining. And Dhirendra bhai, mere spelling ke, naam ke spelling change ho gaya, double E laga dijiye, I hata ke. Such a lovely, bahut log aapko aaye hain aaj sunne ke liye, because this is a big point, thing for us also. कि मुझे नहीं पता था ये आपका फर्स्ट वो है. आई एम श्योर आपको ये लॉकडाउन पीरियड में ऑफर्स तो आए होंगे डांस के ऑनलाइन और यू नो परफॉर्मेंसेस के कि ऑनलाइन परफॉर्म करिए, ऐसा कुछ आया आपको? हाँ, इस 3-4 महीने का जो ये लॉकडाउन पीरियड रहा है, सो देयर वर ऑफर्स फॉर परफॉर्मिंग लाइव. एक्चुअली आई अप्रिशिएट दिस ऑनलाइन थिंग वेरी मच, बिकॉज़ इट्स अ ब्लेसिंग इन डिसगाइज आल्सो, वी कैन से दैट. This is a new platform, digital virtual platform for people. Yeah, it's such a nice thing that we don't need an auditorium or through a certain group of people are not watching. It's like we can reach globally. So it's a more wider platform. Yeah, that's true. So, but only thing is, I don't prefer that any kind of art form, it should not be performed for free, because the artists also have this to pay. That's the thing. So this is, there is always good and bad aspect. So if you see the good aspect for the younger generation or for the people who are performing, it's like a good marketing also. They can perform, people can see. And in no time, if this will continue, there will be promoters who will come up with different ideas, with the systematic ideas, with systematic and economic, which will be helping financially also. So that's why I said both good and bad aspects are there. हाँ जी, the only thing I feel about performing, because I was looking at some performances this आज दिन में मैंने कुछ देखा था जो ग्रुप्स में मैंने यंग डांसर्स को डांस करते देखा. I was looking at one of the girls dancing. I don't remember her name because she's not from Delhi apparently. She's कहीं और थी, but she was doing a live performance पूरा घर में उन्होंने जैसे सेटअप किया होगा जैसा भी बन सका. And she was a really good performer, मतलब जितना मुझे नजर आया उनकी रिकॉर्डिंग से. वो रिकॉर्डेड म्यूजिक पे कर रही थी, बट इट वॉज अ लाइव वीडियो. आई जॉइंड इट फॉर अबाउट 5 मिनट्स एंड आई सॉ एंड शी वॉज वेरी, मतलब बहुत मुझे लग रहा था कि यू नो बहुत टैलेंट है, जो ऑब्वियसली आजकल आपको सोशल मीडिया पे नजर आता है. बहुत लोगों ने, बहुत डांसर्स ने रियाज किया और बहुत अच्छा अच्छा वो परफॉर्म कर रहे हैं. Shitij bhai ne likha hai, you have been one of the inspiring souls in Vidyalaya, and yes, so glad to be with Kanak also for some time. Thank you for that. Well, thank you, Shitij ji. Thank you so much. Par jinki last line dekh ke lag raha hai thode se udaas hain. Shitij bhai, don't worry. Dhirendra bhai, I was just joking. Sorry, we'll keep in mind. Unhone likha mere spelling ka. Nahin, I was just joking, but phir bhi agar kar lein to achha hi hoga. Shayad mera koi fayda ho jaye. So आपने, अच्छा फिर आपने, then you and you're also an awardee, जैसे मैंने उसमें पढ़ा था आपको संगीत नाटक अकेडमी अवार्ड भी मिला हुआ है, युवा पुरस्कार जो उस्ताद बिस्मिल्लाह खान पर वो है. That was in 2009 में मिला था आपको. 2009 में मिला था. अच्छा, मैं एक परफॉर्मेंस, क्योंकि मैंने आपको देखा था जब उसमें, जब मैंने आपको पहली बार फोटोग्राफ किया था तर्पण में, तो मुझे उसका एक्चुअली कॉन्सेप्ट नहीं पूरा पता था कि वो क्या है. और इनफैक्ट वो इतनी देर हो गई और मैं उस टाइम इतना सीरियसली शायद डांस को शूट भी नहीं कर रहा था,
लेकिन व्हाट वाज इट लाइक के गीता जी वहां पे मेंटोर थी एंड वो भरतनाट्यम है और आप कथक कर रहे थे. सो कथक व्हाट वाज द पार्ट ऑफ हर, व्हाट वाज हर पार्ट इन दैट. मैं बड़ा सरप्राइज रहा हूँ इस चीज से, क्योंकि मैं हमेशा सोचता था कि और डांसर्स ने किया था. जब उन्होंने ओडिसी किया था तो उनके साथ कोई कथक की मेंटोर थी, जो सारा मिक्स था वो. हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, इट तो वाज उसके एक्चुअली उसमें फेस्टिवल जी. का जो थीम था, इट वाज लाइक दैट एवरी डांस फॉर्म जो हम परस्यू कर रहे हैं, हम एक जी अदर डांस फॉर्म के जो सीनियर गुरु हैं उनके मेंटरशिप में हम काम करेंगे, बिकॉज इट्स अ काइंड ऑफ लर्निंग आल्सो. व्हाइल वी वर गिवन अ लॉट ऑफ टाइम टू वर्क विद आवर मेंटर, जी एंड जैसे मेरा हिंदुस्तानी हमारी संगीत पद्धति के अनुसार कथक का एक जो स्वरूप बनता है, और भरतनाट्यम का कर्नाटकी संगीत पद्धति के हिसाब से, तो किस तरीके से एक दूसरे के साथ जुड़ते हुए, मर्ज होते हुए, अपनी कथक की स्ट्रक्चर को, उसका आइडेंटिटी रखते हुए हम कर सकते हैं. तो ये उसका थीम था. ऐसे ही हर डांस फॉर्म का अलग अलग था. जो भरतनाट्यम कर रही थी उनका कथकली के साथ था, इस तरीके से अलग अलग था. सो दैट्स वाई, सो इट वॉज अ नाइस एक्सपीरियंस, मीन्स लर्निंग, इट वॉज अ लर्निंग एक्सपीरियंस आई विल से दैट व्हेन आई वाज वर्किंग विद गीता दीदी, एंड उन्होंने वो तिल्लाना को, और किस तरीके से जो पद था, किस तरीके से उसको हम निभा सकते हैं कथक में. अष्टपदी था, मैंने शुरुआत अष्टपदी से की थी किया था, जी तो वो बहुत बहुत ही खूबसूरत ढंग से उन्होंने समझाया था. तो इसलिए अच्छा दिस वॉज एन एक्सपेरिमेंट दैट इवन इफ दीज आर डिफरेंट आर्ट फॉर्म्स, बट दीज आर टुगेदर, हाउ मच इट इज टुगेदर. मर्ज विद ईच अदर, ये दैट हाँ वॉज द जी मोटिव. पीयूष भाई हैज जॉइंड अस. एंड पीयूष चौहान जी, इनफैक्ट आई हैव गॉट सम अदर. दीप्ति कह रही है नमस्ते दीदी एंड इनी जी. पीयूष भाई सेज अ वेरी स्पेशल एंड मोस्ट वंडरफुल सीनियर मोनिशा नायक दीदी. इनी भाई अमेजिंग कॉन्वर्सेशन. थैंक यू सो मच पीयूष भाई. प्लीज आस्क व्हाट वाज द चेंज इन ओल्ड कथक केंद्र एटमॉस्फेयर एंड नाउ डेज. तो लेट्स टेक दैट क्वेश्चन. आपने तो आपके तो एक्सपीरियंसेस होंगे. इट्स ऑलवेज चेंजेस तो होते रहते हैं. हमने जब कथक केंद्र में सीखा था, देयर वाज दिस, आई विल टॉक अबाउट द ट्रेनिंग मॉड्यूल, बिकॉज वी लर्न अंडर गुरुजी, एंड देयर वाज दिस ओपननेस दैट वी वर अलाउड टू गो टू डिफरेंट क्लासेस एंड सिट देयर एंड वर्क विद जो फर्स्ट होते थे या जो टॉप मोस्ट होते थे. वी वर सपोज टू वर्क विद अदर गुरुज. These kind of experiences we used to get, and other than that, there were these subsidiary subjects like we, along with Kathak, we have to learn that Hindustani vocal, tabla. I learned tabla from अच्छा. Shri Govind Chakravarti ji from Banaras ओह Gharana, and then yoga and theory. So क्या होता है कि this aspect of training the dancers that जी. they should know all these things also, which are allied art forms. सो एट लेटर स्टेज जब उनको परफॉर्म करना है, दे कैन गाइड द म्यूजिशियंस व्हाट दे वांट, और वाइल टीचिंग हाँ आल्सो जी इट हेल्प्स अ लॉट. जैसे हमारे कथक में नगमा कंटिन्यूअसली एक वो होता है, तो नगमा बजाते रहना है, किस तरीके से जी बजाना है, ताल और लय मजबूत होती है. दोज थिंग्स वेर जी देयर, बट आई थॉट दैट अ फ्यू थिंग्स वेर मिसिंग एट दैट टाइम, बिकॉज हम आज के समय में वी नीड द टेक्निकल थिंग्स ऑल्सो. वी मस्ट नो अबाउट द स्टेज, स्टेज क्राफ्ट, लाइट, साउंड, हाँ जी कॉस्ट्यूम्स, कलर्स, एवरीथिंग. Those kind of things were not at that time seminars या इस तरह की चीजें इसके ऊपर नहीं होती थी. आज के समय में कथक केंद्र में इस तरीके के समय समय पर सेमिनार्स या वर्कशॉप्स होते रहते हैं. इट्स वेरी गुड फॉर पीपल, फॉर द डांसर्स, हाँ जी बट मुझे बस एक ही लगता है कि वन मोर थिंग इज रिक्वायर्ड. हम सालों दर साल रियाज करते रहते हैं, और जब हम उसके बाद जब हम पास आउट होकर निकलते हैं, वी डोंट नो व्हाट टू डू. व्हाई? बिकॉज वी आर नॉट ट्रेन्ड हाउ टू डू द मार्केटिंग. वी डोंट नो हाउ टू प्रेजेंट आवर सेल्फ, अच्छा. टू हाँ जी अप्रोच, टू वेयर टू गो, वेयर टू. सो इट्स लाइक जी अगेन यू हैव अ लॉट ऑफ रॉ मटेरियल, बट हाउ यू आर गोइंग टू यूज इट, यू हैव टू यूज़ स्ट्रक्चराइज इट. इट एंड सम हाँ टाइम. सो अगेन यू नीड सम टाइम. सो देयर शुड बी सम ट्रेनिंग मॉड्यूल की कैसे बायोडाटा बनाना है, कैसे वेबसाइट करना है, हाउ टू गो टू पीपल, द पर्सनल ग्रूमिंग लाइक फिल्म इंडस्ट्री में होता है, हाउ टू सिट, हाँ हाउ टू जी टॉक, हाउ टू लुक एट कैमरा, हाउ टू मीन्स यू आर अ डांसर, यू शुड बी प्राउड ऑफ योरसेल्फ, यू आर जस्ट गोइंग एंड बेगिंग वर्क, इट्स नॉट लाइक दैट, यू हैव योर ओन आइडेंटिटी. सो दीज थिंग्स जी विद व्हेन यू आर ट्रेंड यू विल बी मोर कॉन्फिडेंट. सो दिस दीज इज थिंग्स वेरी, शुड बी इंट्रोड्यूस्ड ऑल्सो इन द मॉड्यूल. दिस इज वेरी इंटरेस्टिंग. ये
बिकॉज देर इज ऑब्वियसली जो आपने बात कही उसमें एक जगह फोटोग्राफी भी आती है, यू नो हाउ टू लुक एट द कैमरा एंड इट्स अ वेरी इंटरेस्टिंग. आपने हमसे बहुत सारे क्वेश्चन पूछे, आपने पूछा कि क्या क्या ओकेजन है, कौन से स्टेज पे करोगे, इट्स आउटसाइड और जैसे प्रोसीडियम थिएटर, ये जो कॉस्ट्यूम आपने पहना है यही कॉस्ट्यूम आप तभी पहनोगे. इन फैक्ट यू आस्क द क्वेश्चंस दैट व्हाट काइंड व्हाट आर द हु आर द म्यूजिशियंस प्लेइंग विद अस इवन, सो एवरी इंफॉर्मेशन इज रिलेवेंट. सो आई वाज सो इंप्रेस्ड बाय दिस थिंग दैट इट वाज अ मैटर ऑफ वन पिक्चर बट दैट पिक्चर शुड कैरी द एसेंस ऑफ दैट परफॉर्मेंस. So you were so much particular about that. So these thank things you, thank when you are you. Aware, you know, then only you can work like that. Haan so ji. I appreciate thank you so much. You're giving away my secrets, trade secrets. Koi baat nahi. very well said. Thank you. Achha, Sanjukta ji has joined us. She says, hello, Vinay Singh ji and Monisa Naik ji. Hello, Sanjukta ji. Thank you so much for joining us. And she was a part of our series and we had an amazing interview with her. Oh. Haan ji, I really like your combination black and brown. Anything? Oh, acha. Thank you so much. Oh, that's the kind of combination Sanjukta ji has a lot of in her videos, I think. मैंने आज अपनी पुरानी पगड़ी निकाली है ब्राउन कलर की. थैंक यू सो मच संजीता जी. थैंक यू. आपके शायद एक स्टूडेंट हैं जिन्होंने कमेंट किया है, महेश चंदू. थैंक यू सर फॉर आस्किंग मैम्स स्टोरी. नाउ आई अंडरस्टैंड दैट व्हाइल आई वाज लर्निंग टू वॉक माय मैम वाज ट्रांसफॉर्मिंग इनटू अ कथक एक्सपोनेंट. सो लकी टू हैव मनीषा मैम एज आवर गुरु विद लव फ्रॉम केरला. हाउ लवली, दैट्स अ ब्यूटीफुल मैसेज. थैंक यू सो मच महेश जी एंड थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस. एंड आई मीन अगर मैं सारे क्वेश्चंस पूछता जाऊंगा तो मेरे पास कोई क्वेश्चन नहीं होगा. मैं फिर आपको बाद में फोन करके पूछूंगा, मनीषा जी ये बातें रह गई थी, ये भी बता दीजिए मुझे. आज नुपुर जी एकेडमी से हैं, आज महुआ जी नहीं है, नुपुर जी हैं. तो शी इज सेइंग वेरी ट्रू जो आपने कहा. वैसे दिस इज अ वेरी अच्छा. आप जो कथक के अंदर में सीखी थी वो तो ये वाला होगा जो मंडी हाउस पे था, NSD के. हाँ जी, बिकॉज मैंने जब से कथक केंद्र का नाम सुना है या जब से मैं कथक केंद्र गया हूँ वो चनक्यापुरी वाला ही है, मैंने वो ही देखा है. हाँ जी. सोनिया गुप्ता जी सेज लव यू फॉर पिन पॉइंटिंग ऑल दीज थिंग्स फॉर यू. अच्छा, दीपक अरोरा सेज लर्न सो मच फ्रॉम यू व्हाइल वॉचिंग योर डांस, बीइंग अ पार्ट ऑफ योर प्रोडक्शंस एंड डांसिंग विद यू ऑन गुरुजीज कोरियोग्राफीज एंडलेस लिस्ट. That is lovely. मैं अभी मैं आपका you know like he said like Deepak ji said in your productions. So आपने बताया था you have done some of your own productions like राग चित्र स्पेक्ट्रम नर्तन. So what were they about? Like राग चित्र मैं जो सोचता हूँ, चित्र का जब भी नाम आता है तो मुझे फोटो ही नजर आती है, being a photographer. So you know राग चित्र what was the concept behind it? मैंने तो देखा नहीं है, so that is why I'm asking. This was very interesting when I read it. आपको फ्रीडम है, यू जस्ट टेक वन थीम वॉट एवर यू वॉन्ट एंड डू वन कोरियोग्राफी आई वॉन्ट इट ओके एंड आई एम टॉकिंग इन 2009. So it was like I was young and it was like, okay, I have to work out the music and then the scripting and everything. So I'm always influenced about the moods of ragas, different ragas. So I took the theme of a day. So every ragas have different praharas. Alag alag samay hota hai, unka alag alag prahar hota hai. So I started with the sunrise with rag Bairagi. So the day starts. And then the energy of the day starts, it increases when the sun goes up. So like in a Taal, it happens in Kathak. So I took, I choreographed Ras Taal, 13 beats in Raag Bhim Palasi. And then when the sun sets, I took the Raag Kalavati. There is a very beautiful bandish, Sanj Suhai Ati Man Bhai. And then the night, which is very, jo bahut gambhir hai, it's very depth. It's not very light mood. So I took the sarod strings and developed the rag malkos. And then I wanted to end it with some ragas. So I was thinking which is better.
So this is, that's why the name was Raga Chitra, the Chitra of the Raga, the mood of the Raga, that's why the structure of the Raga I was developing. So I thought that we can go with the queen of Ragas, Rag Bhairavi. So I couldn't find anything, I wanted a Tarana or Sargam. So then I composed. It was very interesting, I'll say it also. There is one very famous Paran we do in our Jaipur Gharana. Ji. ದಾದಿನ ದಗತರೆ ಗದಿಗನ ನಗತರೆ ಕತಗತ ತಾಗತೆ ಕತರ ತಾನ ದತ್ತಾನ ದತ್ತಾ ತಡನ್ನ ದತ್ತಾ ಕಿಡ ದಾನ ದಾನ ದಾ ಕಿಡ ದಾನ ದಾನ ದಾ ಕಿಡ ದಾನ ದಾನ ದಾ ತಡನ್ನ ತಡನ್ನ ತಡ ನಾದದ ದೀಂ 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 ತದೆರೆನ ನಾದದ ದೀಂ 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 ತದೆರೆನ ತುಂದದ ದೀಂ ತುಂದದ ದೀಂ ತದೆರೆನ ತುಂದದ ದೀಂ ತುಂದದ ದೀಂ ತದೆರೆನ ತದರೆ ದೀಮ ತದರೆ ದೀಮ ತದರೆ ದೀಂ सबको तालियां बजानी चाहिए पर आवाज मेरी आएगी। It's like it gave me a lot of confidence because I understood that if we can try, we can really do it. So how to choreograph, how to do the scripting, how to compose. All of course we always work with different musicians, like with Murad Alim Fateh Ali Bhai. Also I did in Ananya. I and my sister did one choreography. But so how, what you want in your mind, the imagination is there, but you can do it yourself. So it gave me that experience. So that's why I said that it's a very memorable experience and this production for me. So that was Raga Chitra, the Chitra of all Ragas. So you are a trained singer. आपने कथा केंद्र में गाना पूरा सीख या गाना आपने तबला सीखा था? गाना भी वहाँ पे था और तबला भी सीखा वहाँ पे, पर जो इनिशियल ट्रेनिंग थी बचपन से ही कथक इन पटना आल्सो वी वर लर्निंग वोकल एंड द मेजर ट्रेनिंग हैपेंड इन अंबाला कैन अंडर श्री ओपी गुप्ता जी ऑफ इंदौर घराना। अच्छा। सो एंड देन आफ्टर दिल्ली आने के बाद वही वो रियाज सीखा। आई हैव लर्न सितार आल्सो इन अंबाला फ्रॉम ओपी गुप्ता जी। ओह वाओ। सो माय फादर ही मदर दे वांटेड अस टू हैव द experience of all these allied arts, this instrument, percussion instrument. जब आप खुद सीखते हैं तो आपको समझ आता है उनके बारे में, तब आप देखते हैं तो उसके साथ आप relate कर पाते हैं, तो उनका उद्देश्य था। I really thank my parents for that. Thank you so much. That's glad. Great. Mahua ji ne ek comment likha tha. Yes, I completely agree with Manisha ji because being a dancer and being a presenter are completely two different things. That's true. But yes, wo jo aapne point jo point aapne kaha that you know once you that module that has to be you know integrated into the system ke ye cheez ki bhi classes ho wahan pe ye bhi sikhaya jaye, because when you pass out from there you have a lot of raw data but you don't know what to do with it. Aajkal shayad mere khayal because of the social media a lot of people are doing things but wo fir mere jaise hi reh jayenge ke bechare na idhar ke na udhar ke. But that is true. Social media is helping a lot, and this way people are more aware than before. That is true. हाँ जी, वी आर वेरी हैप्पी टू हैव अकरम भाई विद अस. थैंक यू सो मच अकरम भाई, थैंक यू फॉर जॉइनिंग अस. लिखा है वेलकम, गुड टू सी वन ऑफ द बेस्ट एक्सपोनेंट ऑफ जयपुर घराना. मैं वैसे तो यू नो आई एम नो एक्सपर्ट ऑन कमेंटिंग ऑन. अकरम भाई पूछ रहे हैं तबला भी सीखा आपने? जी अकरम भाई तबला भी सीखा था इन्होंने. बट आई थिंक जैसे उस दिन मुराद भाई बात कर रहे थे, जैसे उन्होंने भी एक क्वेश्चन किया था जिनसे हम बात कर रहे थे, मेरे ख्याल प्राची जी से जब बात हो रही थी, तो हाउ इम्पोर्टेंट इट इज टू फॉर अ डांसर टू नो रागस. एंड यू नो जैसे आपने बताया कि नाउ यू नो इन द कॉन्वर्सेशन आई फाउंड आउट, यू नो लोगों को भी पता चला होगा कि यू नो अ लॉट ऑफ इन्फॉर्मेशन अबाउट यू नो रागस,
बिकॉज यू आर अ सिंगर, आपने सीखे हैं तो आपको पता है कौन सा राग किस टाइम का है, यू नो. सो दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर अ डांसर टू यू नो नो एवरी एस्पेक्ट ऑफ द थिंग्स. जैसे आप लाइक यू सेड योर हस्बैंड इज अ लाइट डिजाइनर, सो आई एम श्योर के लाइटिंग की भी आपको काफी नॉलेज होगी इस बारे में, क्योंकि मैं तो बिकॉज आई वर्क अलॉट विद संदीप दत्ता जिनके साथ भी यू नो मैंने शूट किए हैं, तो इज मोस्टली देयर, और दूसरे भी होते हैं बट जैसे यू नो और भी मेरे को सरप्राइजिंगली नाम याद नहीं आ रहे, बट यू नो मैं भी हमेशा यही कंप्लेन करता रहता हूँ संदीप के साथ, तो मेरा इतना पर्सनल अच्छी दोस्ती है कि मैं उनको नीचे से बैठा कमानी में फोन कर देता था, यार इतनी येलो क्यों है, इसको थोड़ा व्हाइट ऐड कर, मेरी फोटो नॉइजी हो रही है, मेरी ये हो रही है. But I remember once I had told this to an organizer ke ji aapke yahan colors bahut hote hain to na photo ka maza nahi aata, to they said to me ke ji hum organizer photographer ke liye nahi karte, audience ke liye karte hain. And I was like theek hai aap karte hain but program to usi din khatam ho jayega lekin photo rahegi sari life, to agar wo hi nahi achhi hogi to you know there won't be any. Aur bade dheere haan ji haan ji please please I'd like to comment on that. It is a very important thing which you told, because and again I'll say that I'm so thankful to God that I had this privilege to know about this lighting and stage and sound because of Shrikanji, my husband, who has his own lighting company, and also I joined the courses about it. From Cameo Light Academy, the first academy of lighting in all over India, because there are no these kind of courses. Because we ab dancers ko kya hota hai ki hum log kai baar ye bhi nahi hum stage pe bhi nahi jaate, before seedha stage pe program se aadhe ghante pehle jaake ready hoke aap ja rahe hain, you don't know how is the stage, how is the cyclorama, how much depth you have, you don't know what are the lights available, साउंड का क्या सिस्टम है, सडनली वी विल आस्क दैट ओके बहुत सारे माइक्स से वो साउंड नहीं आ रहा, फुट माइक नहीं आ रहा, देयर आर डिफरेंट फ्रीक्वेंसीज, अगर हम एक भी सडनली हम उसको खींच के अपना फुट माइक को थोड़ा आगे ले आते हैं तो जो बैलेंसिंग है सब खराब हो जाता है. सो आजकल तो इंटेलिजेंट लाइटिंग है, इतना कुछ ये जो इक्विपमेंट्स और ये सब है, तो बेसिक नॉलेज वी शुड नो द कॉस्ट्यूम्स. वी इतना एक्सपेंसिव और इतना खूबसूरत कॉस्ट्यूम्स हम बनाते हैं, प्रोडक्शंस में पहनते हैं, कॉस्ट्यूम्स ऑल्सो वी मस्ट नो it's a symbolic or it's a character wise and so many things, and then it's a very beautiful costume, suddenly we put up one color of light which changed the color at all, and the mood of that particular sequence is changed, so all these awareness it should be there. So ye to bahut hi ek zaruri point hai jaisa aap keh rahe hain ki haan ji, and this has to be haan ji, and this has to be obviously directed by the dancer herself, you know, or himself. Yeah. उनको बताना, उनको ही बताना पड़ेगा कि इस टाइम पे ये हो रहा है, बिकॉज़ आई रिमेंबर परंपरा सीरीज का पीछे कुछ प्रोग्राम हुआ था मेरी, उस दिन संयुक्ता जी से भी इस बारे में बात हो रही थी. आई जस्ट टेक जस्ट क्विकली एक कमेंट है धीरेन्द्र भाई का, कांट फॉरगेट दैट रोमांटिक सीक्वेंस इन राग चित्र विद दिव्या, एवरी डे दीदी यूज टू वर्क विद मी एंड नेक्स्ट आई यूज टू बिकम डंप अगेन, बट आपने फाइनली निकलवा ही लिया. what was this about? Divya, which Divya are you talking about? Divya Goswami, unki baat kar rahe hain? No, Divya, our Guruji student who is staying in Bangalore right now. Yeah. Acha, okay. Haan ji. Tarun Bose ji comments, excellent narration by Srimati Monisa Nayak ji. Big congrats to you, Anifa. Oh, okay, thank you so much. Thank you so much, Tarun ji. He's a fabulous photographer. He's based in, inki photos dekhke mujhe tension hoti rehti hai. Thank you so much. par ab aaj to, par is time to sare hi retired hi baithe hain ghar mein. So, ab wo space khatam ho gaya. Vishal is here. Vishal says hello. Vishal bhai, hello. Vishal Krishna is here. मोहम्मद अकरम भारती जी सेज एंड शी प्लेज तबला वेरी वेल. सो आपके पास तबला है यहाँ पे कहीं? हाँ, मेरे पास घर में भी तबला है. और क्या नहीं, मतलब अगर हमें कुछ सुनना ही होगा तो क्योंकि थोड़ा तो मैंने भी बजाया था. पर ऐसा नहीं है कि बहुत ज्यादा कुछ बजे, पर एक बेसिक नॉलेज है, बिकॉज सो दैट बिकॉज जब हम सिखाते हैं तो बंदिशों को उनके साथ बजाते हैं तो उनको क्लियर क्लैरिटी समझ आती है, तो इसलिए वो अकरम भाई अभी तो रशिया में है, ही यूज्ड टू प्ले इन माय क्लास इन गांधर, सो वी हैड अ लॉन्ग एसोसिएशन, दैट्स व्हाई ही इज सेइंग दैट. सो नाइस, थैंक यू अकरम जी.
अच्छा अकरम भाई इज इन रशिया. अच्छा मुझे नहीं पता था. वाह. ओ सॉरी, अच्छा एक्चुअली आई थॉट अकरम जी, टू अकरम जी, दो अकरम जी. अच्छा अच्छा राइट. हाँ जी. अच्छा वो मोहम्मद अकरम भारती जी. अच्छा उनका आप कह रहे हैं. मैं अकरम हाँ भाई जी, का हाँ बोल. जी, हाँ जी. नो हाँ जी, प्रॉब्लम. तरुण जी सेज मनीषा जी एब्सोल्युटली करेक्ट. आई आल्सो टेल द डांसर्स टू इंश्योर राइट लाइटिंग. ये या मेरे को बिल्कुल, एक्चुअली में जो थोड़ा सा प्रॉब्लम लाइटिंग का फेस होता है, जैसे आप बात कर रही थी, मेरे को सिर्फ ऑब्वियसली जो एलईडीज हैं वो तो स्किन को बर्न कर देती हैं, स्किन का यू नो कंप्लीटली. अगर वो फेस पे आ जाए, इफ यू हैव अ पर्पल ब्लू ग्रीन लाइट ऑन द फेस, देन वो आप जितना मर्जी उसके कलर बैलेंस करते रहें वो प्रॉब्लम्स आती ही आती हैं. वो तो हो ही जाता है, उसको बाद में भी आप एडिट नहीं कर पाते. द ओनली ऑप्शन लेफ्ट इज टू ईदर टर्न इट इनटू ब्लैक एंड व्हाइट या फिर आप उसे वैसे ही दे दें. बट हेयर लाइट के लिए, इफेक्ट्स वगैरह के लिए, आई हैव सीन, जैसे मैं अभी रिसेंटली, जैसे मैं आपको परंपरा का बता रहा था, संजुक्ता जी का प्रोग्राम था, उसमें मैं उनकी जब उनकी टेक रिहर्सल चल रही थी मैं वहीं बैठा था, बिकॉज हमें फोटोग्राफर को तो पहले ही पहुंचना होता है, तो मैं पहले ही बैठ के देख रहा था. वो भी बहुत पर्टिकुलर थी. एंड यू नो मैंने कुछ डांसर्स में, जैसे आपका है आप बता रही हैं, या जैसे इनका है या गौरी का है, गौरी जी का है, इन सबका मैंने देखा है कि यू नो दे आर वेरी पर्टिकुलर अबाउट लाइट्स एंड दे नो एवरीथिंग, कि जब मैं इधर जाऊंगी तो लाइट इधर आनी चाहिए, जब मैं उधर जाऊंगी तो लाइट उधर जानी चाहिए, यू नो. एंड इट्स ऑल कंट्रोल्ड बाय द ऑब्वियसली द लाइट डिजाइनर, विच इज वेरी इंपॉर्टेंट. मुराद भाई कह रहे हैं क्या बात है माशाल्लाह, सारंगी भी बजाते हैं. मुराद भाई तो टांग खींच रहे हैं. तो आज मैं बड़ा सरप्राइज हूँ मुराद भाई का, कोई क्वेश्चन नहीं है. मुराद भाई ये क्या हो रहा है? आपने आपने जयपुर घराना सीखा है, विच इज वेरी, विच फ्रॉम व्हाट आई गैदर, या मेरे को बताया गया था, ये बताया गया है, या जब भी मेरी किसी यू नो डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ घरानों के डांसर से बात हुई यंग में, जयपुर घराना इज वेरी रिदम ओरिएंटेड, फुटवर्क का फुटवर्क बहुत स्ट्रांग है और बड़ा यू नो. बट लखनऊ में वो कहते हैं कि इट्स मोर अदा के साथ करना है, मोर भाव ओरिएंटेड. तो आपने उसको कहीं पे अडेप्ट किया है अपने डांस फॉर्म में, कहीं पे भाव में? वैसे तो मैं राजेंद्र गंगानी जी को देखा स्टेज पे, ही इज अमेज, मैंने उनके भाव कैप्चर किए हैं व्हिच हैज बीन अमेजिंग. बट क्या आपने कुछ ऐसा ऐसा कुछ किया है, या कुछ ट्राई किया है ऐसा, या किसी और डांस फॉर्म से ट्राई किया है? पहले जैसे आपने जयपुर घराने की बात की, तो मैं इसके बारे में बताऊंगी कि या दैट इज ट्रू दैट द ताल रिदम फैक्टर इज वेरी स्ट्रांग इन इन आवर दिस रिपर्टुअर. सो जब हम लोग सीखते भी थे या जब करते भी थे, तो ऑलवेज दैट वाज द हाईलाइट, इवन द प्रोडक्शन आल्सो हैपनिंग, सो दैट वाज ऑलवेज द हाईलाइट ऑफ दैट, मतलब इट यूज्ड टू हाईलाइट ऑन द टाइम. बट देयर आर डिफरेंट अभिनय एस्पेक्ट्स इन आवर जयपुर स्टाइल, लाइक जो हम लोग अलग अलग कवित करते हैं या गद भाव, विच इज नाउ अडेज पीपल आर डूइंग वेरी लेस. गद भाव इज अ वेरी इंटरेस्टिंग थिंग विच वी ओनली डू इन कथक, वेर वी डू नॉट यूज एनी वर्ड्स और एनी पर्टिकुलर म्यूजिक और एनी सॉन्ग. इट्स जस्ट नादिन दिन्ना नादिन दिन्ना नादिन दिन्ना नादिन दिन्ना, तीन ताल द्रुतलय चलता रहेगा, नगमा बजता रहेगा, एंड यू हैव टू शो मोर देन वन कैरेक्टर. यू कैन टेक अ दशावतार और यू कैन टेक एनी काइंड ऑफ स्टोरीज, कालियादमन और गोवर्धन लीला. So it's a challenge for the artist that you should be so strong that without the help of words or anything else, you have to showcase a story. So it's very interesting. So these kind of lot of things are there in Jaipur Gharana, and if I'll talk about Lucknow Gharana, I have learned both styles. And for me, Kathak, the soul is same, you know. The interpretation, the structure is different because it is developed in different states, and that's why the musicality or the interpretation, it's more different. अब राजस्थान में डेजर्ट है तो वो हमेशा जो एक शक्ति है, तो आप हमेशा गर्मी में आप वो कर रहे हैं, तो जो वो ताकत चाहिए आपको लगाने के लिए, आप रेत पे पानी डाल के उस पर तत्कार करेंगे तो आपको ताकत चाहिए उस पर तत्कार करने के लिए. इट्स नॉट सो सिंपल. एंड लखनऊ का इतना वो जो इतना खूबसूरत, वो जो उनका तो एक द वे दे ड्रेस, द वे दे टॉक, एवरीथिंग जो संजीत बहुत ही प्यारा सा एक वो होता है, उसका इंप्रेशन उस नृत्य में है. दैट इज द थिंग. सो नाउ यू आर आस्किंग दैट कि इस चीज को कैसे इम्प्लीमेंट किया है, कि नॉट ओनली बिकॉज डांस इज अ कंप्लीट थिंग, यू नो, व्हेन यू आर परफॉर्मिंग ऑन स्टेज टेक्निकल, बिकॉज अदरवाइज इट विल बिकम मोनोटोनस. So you have to evolve, you have to learn. That's why it's very important to see or have a introduction of all dance forms, because basically everything is based on same text, Natya Shastra.
हम उसको साइड में रख के बाकी चीजें करके फायदा नहीं. सो वी हैव टू फॉलो दैट. सो देन इफ यू अंडरस्टैंड देन दैट वे यू कैन इम्बाइब ऑल दिस थिंग्स. सो दैट अभिनय द टेक्निकल पार्ट किस तरीके से सीक्वेंस शुरू होता है एंड होता है. सो यू कैन मेक अ परफेक्ट डिजाइन ऑफ अ प्रेजेंटेशन. दैट्स ब्यूटीफुल. महुआ जी का मुराद भाई कह रहे हैं, सॉरी मुराद भाई से, मनीषा जी के डांस में दोनों घरानों की खूबियां नजर आती हैं माशाल्लाह. ये तो सवाल नहीं था थैंक मुराद यू भाई. भाई थैंक यू सो मच. बिल्कुल. मैंने अभी कहा कि कथक का सोल तो एक ही है, आत्मा तो एक ही है. जी दैट्स हम उत्तर ब्यूटीफुल. प्रदेश से, भारत तो एक ही है. इतने सारे स्टेट से तो हम लड़ेंगे क्या कि अरे मैं तो बंगाल की हूँ, तुम वहां के हो, केरला के हैं, ऐसे नहीं. वी आर वन. सी, ये चीज मैंने बहुत नोटिस करी है, और मैंने कि शायद किसी मूवी में भी देखा था, मुझे याद नहीं आ रहा, कि उसमें वो कहते हैं कि देखिए इंडिया में अगर आप रहते हैं तो आप पंजाबी, मराठी, बंगाली, मद्रासी, मतलब मद्रासी नहीं सॉरी, और ये सब कुछ ही है, लेकिन इंडियन तो आप इंडिया से बाहर जाके ही हैं. इंडिया, अगर आप इंडिया के बाहर चले गए तो कहते हैं ये इंडियन है, लेकिन इंडिया में रह के इंडियन कोई इंडियन नहीं है, वो सारे अलग अलग ही हैं. कोई है. बंगाली है, कोई तमिल है, कोई तेलुगु है, कोई, हाँ जी, कोई पंजाबी है. तो आपके महुआ जी ने कमेंट किया, मनीषा जी के डांस का डांस बहुत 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 ग्रेसफुल है. आपके डांस लास्य और तांडव का कॉम्बिनेशन है. लव योर डांस सो मच महुआ. महुआ जी सॉरी, कितनी खूबसूरत नर्तक है, बहुत अच्छा लगता है. आपके जनार्दन जी का एक कमेंट है. थैंक यू जनार्दन जी फॉर ज्वाइनिंग अस. प्लीज शेयर आर्टिस्ट लाइफ इन प्रेजेंट सिनारियो और आर्टिस्ट मेयर एंटरटेनमेंट और रिस्पॉन्सिबल सिटीजन. दैट्स अ गुड क्वेश्चन. आप जितनी यू कैन आंसर दिस. या दैट इज वेरी इम्पोर्टेंट फैक्टर एक्चुअली. क्योंकि अभी जैसा ये जो एक स्ट्रगलिंग पीरियड चल रहा है और इट्स इट्स अ डिफरेंट लाइफ इज सो हाँ अनप्रेडिक्टेबल, जी, नोबडी एक्सपेक्टेड. तो हाँ जी, अभी व्हाट आर वी डूइंग, व्हाट इज द कंट्रीब्यूशन ऑफ एन आर्टिस्ट इफ वी से लाइक दैट. सो एक डांसर के लिए इट्स वेरी इम्पोर्टेंट दैट दे शुड अंडरस्टैंड व्हाट दे आर डूइंग. क्योंकि हाँ बहुत जी, समय पहले जब ये नृत्य वी हैव कोडिफाइड इट इनटू द क्लासिकल डांस और फोक डांस और रिलीजियस दिस रिचुअल डांसेस एंड ऑल दैट. बट नृत्य तो हर जगह पे ही था. इट्स लाइक शेक्सपियर हैज सेड दैट ऑल द वर्ल्ड इज स्टेज, द स्टेज. स्टेज इज अ रिफ्लेक्शन ऑफ द लाइफ. कि ये दो पैरेलल लाइंस चल रहे हैं. एक लाइफ है जो बिल्कुल सच है जिसे हमें जीना ही है, जो भी फैक्टर्स है करते हैं, और ये एक इमेजिनरी एक इमेजिनेशन है जो हम ऑन स्टेज करते हैं. सो हियर दिस वन वी कांट कंट्रोल, बट दिस वन वी कैन इमेजिन, वी कैन नॉट कंट्रोल, आई विल से वी कैन गिव अ डिफरेंट पर्सपेक्टिव. वी कैन गिव द पर्सपेक्टिव टू द ऑडियंस, टू द व्यूअर्स, कि एवरीबडी इज डिप्रेस राइट नाउ, कि सो मच ऑफ स्ट्रगलिंग इज गोइंग ऑन, बट यू सी दिस इज अ ब्लेसिंग इन डिसगाइज. व्हाई? बिकॉज वेरी ट्रू, ओके, वी हैव वेरी वेल टू सेड. सर्वाइव, वी हाँ हैव जी, टू फाइंड वेज हाउ टू सर्वाइव, बट देर इज एम्पल टाइम नाउ. लोग हमेशा कहते हैं समय नहीं है, ये नहीं है, हाँ हम जी, बात नहीं कर सकते, हम ये नहीं कर सकते, हमें सीखने का समय नहीं है. दिस इज अ वेरी गुड टाइम. यू कैन स्टडी, यू कैन लर्न, बिकॉज समटाइम्स द सेम प्रोडक्शन और द सेम थिंग, वट एवर यू डू, इट्स नॉट एक्चुअली डिफरेंट, इट्स अ रेप्लिका ऑफ योर ओन प्रीवियस प्रोडक्शन ओनली, ओनली द स्ट्रक्चर इज डिफरेंट. सो दिस इज अ गुड टाइम. यू कैन स्टडी, यू कैन स्टडी दैट हिस्ट्री ऑफ डांस एंड द मोर यू विल नो. सो जब आप ये समय खत्म होगा तो यू विल एमर्ज विद न्यू आइडियाज. एंड अभी तो दिस ऑनलाइन एंड वर्चुअल थिंग इज सो नाइस, आई विल से दैट वी आर गिविंग, वी आर गेटिंग सो मच अपॉर्चुनिटी टू रीच टू पीपल, एंड हाँ जी, सो दिस विल बी वेरी नाइस फॉर द आर्टिस्ट. हाँ जी. विभा जी हैज जॉइंड अस. विभा कपूर जी, हेलो विनी जी, नमस्ते मनीषा जी, नमस्कार विभा जी, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग. विभा जी इज फ्रॉम आईसीसीआर, आपको मालूम ही होगा, इंग्लैंड में, शी यूज्ड टू बी इन इंग्लैंड. हाँ जी, सही ये हो चुका है. उसके बाद मनीषा जी, विच इज योर फेवरेट पक्ष, भाव और टेक्निकल पक्ष? ये आई थिंक महुआ जी का क्वेश्चन है. एक्चुअली मेरे लिए दोनों ही बहुत खास है. बिकॉज मुझे याद है ये दैट इज ऑल्सो वेरी इंटरेस्टिंग पार्ट ऑफ डांस और कथक डांसर एल से, कि विद एवरी एज वी ग्रो. जब हम यंग होते हैं तब हम रियाज करते हैं, सो वी आर सो फैसिनेटेड विद दैट चक्कर, राउंड्स एंड फुटवर्क एंड वराइटीज एंड दैट थिंग.
This like from 10 to 20. Then after 20 to 30, you are working in the field and you have to create something new. So that factor is there and you are learning along with that some other things also, and you are inviting those things. Then 40 to 50, you will think about, you will be more intense. So you will work on the abhinay aspect and bhav, ki kis tarike se agar wahi tukda aap nritya mein karte hain ya natya roop usme late hain to kaise ho sakta hai. So both things are important. So I love to work on both the things. So we should be very, the stamina should be very strong and aapka abhinay bhi bahut strong hona chahiye. Tabhi to that will be a complete presentation. Otherwise it will be, something will be missing in any case. No, that's a beautiful answer. Namaskar Ini ji, Geeta Setia ji from US says Namaskar Ini ji, Manisha ji, Namaskar Geeta ji, thank you so much for joining. Mohammad Akram Bharti Bhai says she also has prepared, she has also prepared her students like this. When the harmonium player or tabla player did not come, then their students and Manisha ji also plays lehra on the harmonium and padant at the same time and did their class. That's actually amazing ki aapne kisi ki kami mehsoos nahi hone di, which is, you know, aap har cheez ko wo kar deti hain, fill up karti hain. Nikita says, Nikita from Bombay says, "Bilkul a perfect blend of grace and power, so inspiring." Murad Bhai ne pucha hai, Manisha ji, aapko pehle kabhi struggling time mein kuch pareshaniyan aayi aur aaj ek established kathak exponent hain. Aaj ke door mein bhi kya aapko kisi kuch aisi kuch cheezon ka samna karna padta hai? That's an interesting question for. Very interesting question. Aur jaisa maine bataya ki 2002 mein when I completed my post diploma aur apna सर्टिफिकेट हाथ में लेके जब कथक केंद्र के गेट से बाहर निकल के पीछे देखा तो ऐसा लगा कि हमारे सर के ऊपर से छत चली गई, काइंड ऑफ. सो इट्स लाइक दैट इंस्टीट्यूट यूज्ड टू बी योर होम. यू नो दैट एट दिस टाइम यू हैव टू गो देयर, यू हैव दिस क्लास एंड दैट क्लास एंड यू हैव टू डू रियाज एंड देन दिस, सडनली एवरीथिंग यू, देयर इज अ वैक्यूम. सो एज आई टोल्ड इन माय प्रीवियस कमेंट आल्सो, सो यू हैव टू स्टार्ट ओवर अगेन. यू हैव लॉट ऑफ रॉ मटेरियल एंड यू हैव टू गिव इट अ शेप. सो इट्स ऑलवेज अ स्ट्रगलिंग पीरियड. सो आई टुक अप एज अ चैलेंज बिकॉज अपने गुरु जी के छत्र छाया या किसी बड़े आर्टिस्ट के छत्र छाया में तो पनपना आसान है बिकॉज आपको एक सपोर्ट मिलता रहेगा. बट यू कैन ट्राई, इफ यू हैव गट्स यू कैन ट्राई टू बी ऑन योर ओन. इट विल टेक सम टाइम बट यू कैन, इफ यू हैव द मटेरियल, इफ यू नो हाउ टू डू इट एंड अगर आप रियाज कर रहे हैं और आप सही दिशा में हैं तो फिर आप आराम से अपनी जगह बना सकते हैं. दैट्स व्हाट आई फेल्ट इन लास्ट since I passed out. So like last 20 years I am working in this field and when I look back today, so it's such a nice feeling that I have performed in so many festivals, Nisha Gandhi festival, Ananya festival, Khajura festival, and then I also see that Gandhar Mahavidyalaya and Khana Delhi and Trivandrum, if I see like 100 students every year agar admission lete hain, so I have trained more than 1000 students in these years. So it's so nice that they are working as a soloist or duet, or they are doing their own work, choreographies, or working in the schools or different places. It is such a matter of pride that this journey, jab hum as a soloist ya apne aap ko establish karne ki koshish ke dauran, we shared our art form with the people because we were gifted by God. So this art form we are gifting to the people and sharing with them. So I was able to, I was lucky to do that. So I really grateful to God that both things happen simultaneously. So that's why I feel very satisfied. So these struggling periods will go on, you know. This is always part of life. Life is unpredictable. We have to find a way to survive always. Wow. That's a very positive, you know, thought process. And I'm sure Murad Bhai, aapko jawab bhi mila hoga, which is quite clear and crisp. Poonam Kalra ji pooch rahi hai, the new normal is getting dependent upon online classes in the field of education. How do you see this medium for teaching your students who may not be able to come in person? Any advantage or challenges? I mean, yeah, challenges to honge. Yeah, it's a challenge because of course we miss that human touch because we are ek samne se sikhana ya karana, but this is also a different area at all. And I was thinking because my lot of online classes are going on almost every day evening 3:30 to 8 p.m. because it's Gandhar Kabhi or Kanak Kabhi, and a lot of students from abroad also, from USA, Malaysia, Oman, Dubai and Mauritius, and so the time zone difference. Why I mentioned this, that right now because of this we can connect with each and every one, and now like we are in two screens now, if we include two more people
So while working, I can see everybody individually. So yesterday while taking class, I noticed that sometimes group में जब खड़े होकर करते हैं तो पीछे वाला कई बार दिखाई नहीं देता, तो या तो अलग अलग देखने के लिए देखो, इसमें क्या है हर एक जना दिखाई देता है. So if they are doing anything, I can correct it properly. In fact, this is a very interesting way of teaching. Of course, that delay of the because of the time delay and all things that we get used to it. Human beings are so adaptable to changes. 22nd of March को lockdown हुआ था and within 8 days from 1st April online classes started everywhere. So it's like we never stop. So it will with time it will be more modified and that's the thing. हाँ जी. Very well said. थोड़ा सा एक twist देते हैं इस program को. तो मैं एक आप तो जयपुर की हैं, मैं एक लखनऊ की एक्सपोनेंट को ऐड करता हूं हमारे रूम में. एंड आई एम श्योर आप उन्हें जानते भी हैं, सारी दुनिया उन्हें जानती है. शी इज एन एब्सोल्युटली फैबुलस डांसर और वो हमें ज्वाइन कर रही हैं. आई लाइक टू वेरी मच वेलकम गौरी दिवाकर जी. थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस. थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस. मैंने आपको एज अ गेस्ट इंटरव्यूअर बुलाया तो मैंने कहा मेरे को आदत है लखनऊ और जयपुर के बीच में कुछ करवाने की हमेशा. आप कितनी भी कोशिश करो लड़ाइयां नहीं होती है यहाँ पे. क्योंकि मैंने आपको स्टेज पे आपको और विदा जी को भी परफॉर्म करने के लिए रिक्वेस्ट किया था और आज मैंने कहा अब वो जयपुर की नहीं, मैं मोनिसा के साथ भी डुएट की हुई हूं कमानी में. इट वाज वंडरफुल एक्सपीरियंस. अच्छा हां, मेरे ख्याल से कथक अपना 50 इयर्स मना रहा था और तब हम दोनों ने डुएट किया था. हां एक्चुअली फेस्टिवल की स्टार्ट वहां से हुई थी, शुरुआत वहां से हुई थी. आप गौरी जी आप कुछ पूछना चाहेंगी मनीषा जी से? आप लोग तो हाँ हाँ बिल्कुल, ये वैसे ही पकड़ में नहीं आती हैं, बहुत मुश्किल से पकड़ में आती हैं. मनीषा जी मुझे माफ कीजिएगा. मतलब मैं आपके साथ ट्रैवल की हूँ, मैं आपके साथ में मनीषा डांस की हूँ, आई नो यू वेरी वेल, बट हमेशा मनस्थिति सब डांसर्स की अलग अलग होती है कि एक हम एज अ इंडिविजुअल पर्सनल लाइफ में हैं और एक प्रोफेशनल लाइफ में हैं. बट कितने सालों का जो आपका एक्सपीरियंस रहा है पटना से लेकर के और अंबाला और फिर दिल्ली तक का इतना लंबा सफ़र, सो वो शुरुआत से अभी तक के एक्सपीरियंस को आप कैसा फील करती हैं? अभी मैंने लास्ट का लाइन सुन पाई, उससे पहले ब्रेक हो रहा था कि अम्बाला से पटना से जो अभी तक का जो एक्सपीरियंस है, उससे पहले आपने क्या बोला गौरव? वो आवाज नहीं आई मुझे. आवाज आ रही है जो आपने बोला क्या? हाँ जी अभी तो आ रही है. हाँ जी हाँ. और आई कम फॉरवर्ड एक्चुअली. सो मैं ये पूछ रही थी कि आपका जो जर्नी रहा है उसका एक्सपीरियंस गुड बैड बिटर, मतलब मुझे पता है कितने देर से आप लोग बात कर रहे हैं, आई एम श्योर इस बारे में भी चर्चा हुई है. सो आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट जर्नी, जर्नी तो है, लेकिन आई एम टॉकिंग अबाउट योर एक्सपीरियंस कि आप कैसा फील की हैं उस चीज को, एक स्टूडेंट लाइफ से लेके एक एस्टैब्लिश कथक डांसर परफॉर्मर को लेकर के, ये हम सुनना चाहेंगे एंड आई एम श्योर बाकी लोग भी सुनना चाहते हैं. जी स्टूडेंट लाइफ से तो मैं एक चीज, जब कथक केंद्र में ज्वाइन किया तो मुझे ये महसूस हुआ कि कुछ लोग जो बचपन से कथक केंद्र में सीखना शुरू करते हैं या दिल्ली में, तो क्योंकि होता है ना जो चीज़ें हमें बहुत ईजी मिल जाए तो इट्स वी समटाइम्स टेंड टू टेक इट फॉर ग्रांटेड केंद्र. हम लोग जो बाहर से आते हैं क्योंकि हम अलग अलग जगह सीखते हुए आते हैं कि कथक केंद्र में जाके आप ये प्रोफेशनल ट्रेनिंग विल गेट देयर, सो वो एक जो सीखने की जो इच्छा होती है और समझने की वो बहुत अलग होती है क्योंकि हमें इट्स लाइक अ ब्लेसिंग फॉर अस दैट अरे हम मिल गया, अब हम इसमें यहाँ पे कितने बड़े गुरु से सीखने को मिलेगा. और ये चीज़ दैट्स वन फैक्टर आई नोटिस बिकॉज जो स्टूडेंट्स जो बचपन से हैं कई बार उनको पता नहीं लगता. दिल्ली में भी हम लोगों से भी जैसे आपको भी एक्सपीरियंस होगा कि जो लोग बचपन से सीख रहे हैं उनको हम नहीं समझा पाते, पर कुछ लोग आधी जिंदगी नहीं कर पाए और सडनली अभी ज्वाइन करते हैं तो कितना पैशनेट होते हैं वो उसके बारे में, उन्हें उसका इम्पोर्टेंस पता होता है. एंड एज अ परफॉर्मर एंड
कोरियोग्राफर और एज अ टीचर वाइल वर्किंग, ये कहेंगे कि ऑफ कोर्स दिल्ली इज आर्ट हब एंड देर आर सो मेनी डांसर्स, कथक डांसर्स, सो मेनी आर्टिस्ट आर देयर, सो इट इज ऑलवेज स्ट्रगलिंग बट इट इज ऑलवेज हेल्पिंग ऑल्सो, बिकॉज आर्टिस्ट एक दूसरे को मदद भी करते हैं. तो ये बहुत, जैसे मेरे घर में ही आर्टिस्ट है तो वो मदद होती है, तो तरीके से बाहर भी हूँ. जैसे आप हो, आप यू आर वन ऑफ माई, आई एम फैन ऑफ योर डांस, यू आर सच अ वंडरफुल डांसर एंड अ वंडरफुल ह्यूमन बीइंग. तो जब हमने इसे वो डुएट ही किया था तो इट्स सो नाइस टू मर्ज विद यू, मीन्स इट्स नॉट कि हमारे तो घराने भी अलग हैं, लेकिन कभी ऐसा लगा नहीं कि इस तरीके से हम कि अच्छा तुम वो करो बंदिश है, मैं ये बंदिश आप वो करो, हम ऐसा नहीं थी कि लास्ट में हमने मिलता था नहीं. तो ये ओपन माइंडेडनेस दिल्ली में है, आर्टिस्टों में है, ये चीज मैंने नोटिस किया, इसलिए बहुत अच्छा लगता है दिल्ली में काम करके. गौरी जी, मैं बात करना चाहूंगा, एक बात पूछना चाहूंगा, आपके आसपास कोई विंडो ओपन है या कुछ है? नहीं, गाड़ियों के ऑन सुनाई दे रहे हैं कहीं से मुझे, वो सुनाई देगी मेरे, मैं बहुत हर मेन रोड के पास रहती हूँ. ठीक है, ठीक है, आई कांट अवॉइड दैट. सो एक चीज और, कि आप इतने सालों से गंधर्व में काम कर रही हैं, सो अपार्ट फ्रॉम योर ओन पर्सनल ग्रोथ, गंधर्व आपको कैसे इंस्पायर किया है और किन किन चीजों में, वहाँ के एथिक्स, वहाँ के एस्थेटिक्स, वहाँ का काम करने का डिसिप्लिन, विच आई ऑलवेज प्रेज, सो आपको कि आपको पर्सनली वो कैसे इंस्पायर किया है? ये जो पॉइंट्स एक्चुअली ऑलरेडी आंसर्ड माय क्वेश्चन, कि इट इज राइट दैट डिसिप्लिन, द पंक्चुअलिटी, नो नो, यू आर राइट, एकदम यही पॉइंट्स है. क्योंकि ऑब्वियसली वहाँ पे जब हम जाते काम करने, ये हमें फर्स्ट इंस्टेंस में ही महसूस हो जाता है द पंक्चुअलिटी, बिकॉज हमारे कथक में जैसे हमें सम पे आना होता है, अगर हम थोड़े से डिले पे तो ये अनागात होगा या अतीत होगा, तो हम बेताले कहलाएंगे. सो द टाइम इज सो इम्पोर्टेंट. तो ये हमें वहाँ 6 बजे है तो 6 बजे ही है, 6 का 1 नहीं होगा या 5:59 भी नहीं होगा. सो दीज थिंग्स एंड और साथ में और जो काम करने का फ्रीडम है, वो फ्रीडम देते हैं कि आप एक्सप्लोर करो, यू वर्क, यू एक्सपीरियंस, एंड देन उसमें भी हम अगर उनके जैसे माधुरी दीदी के पास या मधु जी के पास, उनके पास जाके हम पूछें कि ये चीज़ हमें थोड़ा सा मदद चाहिए ये के, तो दे हेल्प, मीन्स इतने बड़े आर्टिस्ट हैं, सो वो मदद आपको सपोर्ट करते हैं. इट इज सच नाइस थिंग टू लर्न. अगर हम, हमारे साथ भी ऐसा कोई हमसे पूछ ले तो वी शुड बी ऑल्सो लाइक दैट. सो ये इट्स अ वेरी नाइस लर्निंग एक्सपीरियंस. आई स्टिल इन द बिगिनिंग ओनली, आई सेड आई एम सो ग्रेटफुल महाविद्यालय. मुझे लखनऊ और जयपुर में बातें सुननी है. ओ नहीं, हम ऐसी कोई भी बात ही नहीं करेंगे, बिल्कुल गॉसिप आपके पास नहीं आएगा. कोई बात नहीं, कोई बात नहीं. हैबिटेट भी फुल था. ओ हाउ स्वीट. आई रियली वांट टू नो योर इंटेंशन बिहाइंड खनक, कि आप जब खनक की शुरुआत की है तो उसमें आपका क्या इंटेंशन था? सॉरी, इंटेंशन से पहले वाला आपका वॉइस कट रहा है ना, सो आई कुडंट मेक आउट, कैन यू प्लीज रिपीट, एक बार और बोलेंगे? खनक स्टार्ट करने का, अपना खुद का इंस्टीट्यूट स्टार्ट करने का, व्हाट इज योर इंटेंशन बिहाइंड दैट? ओके, खनक शुरू करने का जो मेरा मेन इंटेंशन ये था कि इन एनी केस काम तो चल ही रहा था सिखाने का भी एंड ऑल ये, एंड आई वाज वर्किंग द नॉर्थ इंडियन स्टूडेंट्स, सो आई वांटेड टू वर्क एट केरला आल्सो बिकॉज आई हैव अ होम देयर. तो साउथ में दे वर वेरी मच इंटरेस्टेड, तो इसलिए तो एकदम से वहाँ जाके खोलने की बजाय पहले ने दिल्ली में खोला एंड देन वहाँ पे गए, क्योंकि दे हैव दिस बैकग्राउंड ऑफ भरतनाट्यम एंड मोहिनी अट्टम, बट दे वॉन्ट टू लर्न दैट नॉर्थ इंडियन क्लासिकल डांस, इट इज़ वेरी इंटरेस्टिंग टू टीच दैम, बड़ा मजा आता है, इट्स नाइस कम्युनिकेशन होता है उनके साथ. एंड देन देर इज वन प्लेस वेयर यू कैन प्रैक्टिस और योर सीनियर, विथ योर सीनियर स्टूडेंट यू कैन क्रिएट सम प्रोडक्शन और दैट काइंड ऑफ, यू कैन एक्सप्लोर. सो आई वॉन्टेड दैट काइंड ऑफ वन प्लेस ऑल्सो. And of course, the third important part, first actually, source of income. Because there are always हम सिर्फ programs के basis पे नहीं रह सकते. It will come and go. So there should be a steady source of income. That is the reason why I opened up Khanak also. That एक side by side,
कभी जैसे ये जो मंथ्स होते हैं जो समर हॉलीडेज का टाइम होता है सीजन नहीं होता सो द क्लासेस विल गो ऑन सो इट विल बी स्मॉल बट इट विल बी अ सोर्स ऑफ इनकम ऑल्सो सो वी कैन नॉट गेट दैट एट द एंड ऑफ द मंथ विल गेट वन सैलरी चेक नॉट लाइक दैट तो एक बैकअप होना चाहिए सो दैट वॉज ऑल्सो वन रीजन आई ओपन हाउ ब्यूटिफुल आप थोड़ा इन्हीं जी के इंटरेस्ट वाला क्वेश्चन सो यू बिलीव इन क्रिएटिव सेटिस्फैक्शन और स्टारडम गौरी आपका फेस पूरा नहीं आ रहा वीडियो में थोड़ा सा कैमरा आपको ऊपर करना पड़ेगा इसके चक्कर में बेंड हो रही हूं सो आई विल डू दिस नहीं अगर आप ज्यादा आगे आ जाएंगे कैमरा के तो फिर मुझे मास्क लगाना पड़ेगा तो आई रियली वांट टू आस्क यू इसमें इन्हीं जी को भी मजा आएगा सुन ओह या बाय डू यू रियली बिलीव इन क्रिएटिव सेटिस्फैक्शन और स्टारडम दिस इज नॉट much like Monisa type nahi hai question but still I'll ask you that's interesting actually Goy can you please repeat आवाज आ रही है can you please repeat the उनका मतलब वो पूछ रहे थे कि आपका what do you prefer what was the question sorry मैं तो satisfaction or stardom हाँ creative satisfaction or stardom I think आपका you know because as I when I started the interview I was like कि ये तो आप तो बहुत mysterious हैं और जो जो you know introvert हैं and I'm glad that this is her first online you know Gauri ji ये इनका first online वो है तो I'm sure आज तो हम जल्दी नहीं जाने देंगे I must tell you तो आज तो हम जल्दी नहीं जाने देंगे नहीं बिल्कुल भी नहीं So yeah, creative satisfaction or stardom. Very interesting actually. Answer aap hi ko dena hai Manisha ji. I have can you explain the context means in what context kis sandarbh mein is question ko aap pooch rahe hain to main apne tak jawab de paungi. Sirf apne field ko leke. Apne field ko leke. Hum jab dance karte hain so क्रिएटिव सेटिस्फैक्शन की एक बात होती है कि मैं काम कर रही हूँ मुझे सिर्फ उसमें सेटिस्फैक्शन चाहिए या मुझे फेम भी है लेकिन स्टारडम टाइप का फेम नॉट आई एम नॉट कंपेयरिंग विद द बॉलीवुड श्योरली कि अपने फील्ड में हमारी क्लासिकल फील्ड में मुझे ऐसा लगता है कि क्रिएटिव सेटिस्फैक्शन फर्स्ट नंबर पे आता है बिकॉज ऑफकोर्स की At the end of the day, when you do present a production or your solo recital or you present your students, so आपको लगता है कि you have done something, which actually you have shared something with the viewers, with the audience, जो आप जिस वक्त जो वो बन रहा था process था उस दौरान जो आपने experience किया वो चीज़ आप लोगों तक पहुँचा पाए It's such a sacred art, we should say, that चाहे music हो या dance हो या कोई भी चीज़ हो तो इस कोर्स ये क्रिएटिव सेटिस्फैक्शन है और स्टारडम इज यू नो इट इज कनेक्टेड विद दैट क्योंकि फेम एंड नेम तो इट्स अ पार्ट ऑफ दिस थिंग द मोमेंट आप जब करना शुरू करते हैं आपको मेरे फादर हमेशा कहा करते थे कि मुझे बहुत खुशी है कि मेरे दोनों बच्चे कथक डांसर्स हैं मुझे तो सिर्फ ऑफिस के 100 लोगों ने जाना पर आप लोग जब स्टेज पे चढ़ते हो तो एक समय में 500 लोग आपको देखते हैं या 1000 लोग आपको देखते हैं तो दोस 1000 पीपल नो यू नेक्स्ट टाइम अदर 1000 पीपल विल नो यू सो इट्स लाइक सच अ फेम यू आर गेटिंग एंड ऑल्सो अलॉन्ग विद दैट यू आर हैप्पी व्हाट यू आर डूइंग यू आर सेटिस्फाइड व्हाट यू आर डूइंग आधे टाइम लोग कुछ कर रहे होते हैं पर पता ही नहीं होता कि क्यों कर रहे हैं दैट इज वी आर प्रिविलेज दैट वी गॉट अ चांस टू डू व्हाट वी लव एंड आल्सो शेयर टू पीपल वेरी ट्रू दैट्स व्हाट आई थिंक वेरी ट्रू This is very true because if you love what you do then you don't have to work ever in your life because agar aap wahi cheez kar rahe hain jo aapko pasand hai fir to aapko kaam karne ki zarurat nahi hai kyunki aap usi cheez ko kar rahe hain bilkul murad bhai ne ek question pucha tha gauri ji aapko pata hai inke murad bhai ke question lambe hote hain aap dono gharano ke exponents ke ek sawal kya kabhi ek dusre ke घराने की कुछ चीज सीखने का मन हुआ है जिसकी जिसको आप दिल से चाहते थे सीखना या चाहते हैं या आपको कभी गुरुओं ने मना किया कि किसी और घराने की चीज मत करो मसाला है ये मसाला
फुल ऑन. So Monisha ji, let's see what you have to say about this. जैसे मैंने आपसे पूछा था पहले कि आपने क्या you know, लखनऊ और घराना एंड बनारस का भी have you tried to adapt anything, या आपको कोई चीज लगी हो देखने में कि ये बहुत सुंदर है उस घराने की और मुझे सीखनी है, लेकिन कोई limitations हुई हो कि नहीं सीखना या ऐसा कुछ? आप कह रहे हैं कि सीखना अगर हम चाहें सीखना तो हम सीखे कि नहीं? That's what you are asking. हाँ जी, नहीं, मुराद भाई का क्वेश्चन था. हाँ, कि या आपको कभी गुरुओं ने मना किया कि किसी और घराने की चीजें मत सीखो? ओके ये तो अब ये वैसे इसका आंसर सुजाता जी ने दिया है. आप ये अगर इसमें डालें तो शायद देख पाऊं, क्योंकि ये ना कमेंट्स मुझे दिखने रहे हैं. जी जी, ये क्वेश्चन लग रहा. ये क्वेश्चन था, ये मुराद भाई का क्वेश्चन था. बट इसका यू नो आई थिंक आप आंसर अवॉइड भी करना चाहें तो आई डोंट थिंक कोई इसमें प्रॉब्लम होगी, बिकॉज देन यू नो बात गुरु पे नहीं आनी चाहिए. That is what I think. Okay. So next question lete hain. No, I'll take that question. Don't worry. Achha, you will take that question. Okay. Of course. See, मैंने पहले भी कहा आपके इस platform पे और अभी भी कह रही हूँ कि मेरे से ज़्यादा group में dance किसी ने नहीं किया है. So group में मैं कथक केंद्र के गुरुओं के group में dance करती थी. Of course वो जब एक pattern था कि आप अपने group में अपने ईयर में फर्स्ट होती हैं तो आप दूसरी जगह जाती हैं दूसरे गुरुओं के कोरियोग्राफी में डांस करने के लिए. सो आप जाते थे, यानी मैं जाती थी और मैं डांस की हूँ. वहाँ पे ये नहीं होता था कि अगर आप जैसे हमारे चक्कर लेने का स्टाइल और जयपुर घराने के चक्कर लेने का स्टाइल, आई यूज टू इंजॉय क्योंकि मुझे पता है ये क्लास में मैं नहीं करूँगी, सो क्यों ना यहाँ कर ले. अगर सीखना है आदमी को, अगर ललक है, आप किसी ना किसी तरह से भी सीख लेंगे. तो मेरे लिए बहुत मैं फॉर्चुनेट रही कि जो डिफरेंट गुरुज स्पेशली फ्रॉम जयपुर घराना, उनके चले जब मैं उनकी कोरियोग्राफी में डांस करती थी तो हमें सीखने का मौका बहुत मिला. और क्लास में ऑप्शन नहीं था चीकू भैया के पास में एक्चुअली कि वो मना करते, क्योंकि वो पार्ट ऑफ द कथक केंद्र का एक रूटीन में था कि आपको स्टूडेंट को भेजना ही है क्योंकि वो फर्स्ट आई है. सो वो बहुत इंटरेस्टिंग था कि हम लोग उस समय रियाज करने के बाद में, अपनी क्लास करने के बाद, हम लोग दूसरे गुरुओं के पास जाते थे, करते थे, तो कभी उस तरह की दिक्कत नहीं आई. एंड ऑफ कोर्स आप जब तक दूसरों गुरुओं के पास जाके काम नहीं करेंगे आप चीज़ें नहीं सीख पाएंगे. और अभी मेरी क्लास में क्योंकि हम लोग कवित्त नहीं सीखे, मेरी ट्रेनिंग का पार्ट नहीं था कवित्त लखनऊ घराने का, मैं जो बचपन में सीखी वो अपने बच्चों को सिखाती हूँ, क्योंकि कथक में भाव की प्रॉपर ट्रेनिंग नहीं है. मुझे लगता है छोटे बच्चों के अंदर अगर ये डालेंगे कवित तो उनके अंदर कुछ भाव आना शुरू हो जाएगा शुरू से ही. सो मैं बाकियों से सीखती हूँ, मैं धीरेन्द्र तिवारी से सीखती हूँ, उनको कई बार मैंने वर्कशॉप के लिए बुलाया है, मैं योगेश भैया से सीख लेती हूँ. मुझे इनके घराने का एक मांड करना था, मैं राजस्थान टूर कर रही थी, स्पिक मेके का थाने काई का, मैं एकदम ढीठ शुद्ध ढीठ बन के मैं राजू भैया को बोली आप इसको क्लियर कीजिए मांड को कि वर्ड्स क्लियर है कि नहीं और मैं इस पे डांस करूंगी. और मेरे उस समय की कोरियोग्राफर थे श्री योगेश गंगानी जी. सो लाइफ इज लाइक दैट, यू हैव टू डू इट. सो मैंने वो किया ढीठ की तरह शुद्ध. मनीषा जी, वुड यू लाइक टू गिव एन इनपुट ऑन दिस और शुड वी गो टू अनदर क्वेश्चन? हमारे मेरे साथ ये है कि हमारे तो घर में ही दोनों घराने हैं. मेरी बड़ी सिस्टर बिरजू महाराज जी, पंडित बिरजू महाराज जी हैं और मैं पंडित राजेंद्र गंगानी. इसलिए हमारे तो जयपुर और लखनऊ का, तो जो हमारा है. हाँ, आपको तो बाहर जाने की जरूरत नहीं. वेरी स्मार्टली घर में ही दोनों. या वेरी स्मार्ट, आपने बड़ी स्मार्टली आंसर दिया. दैट्स वेरी ट्रू. सो एक क्वेश्चन है मोनिशा से कि आज की डेट में जो हम लोग बहुत नेपोटिज्म और लॉबिंग की बात करते हैं, ऑफ कोर्स आपको इतना सोशल मीडिया पे नहीं रहती पर जनरली
हमारे फील्ड में भी बहुत बात हो रही है क्योंकि सब लोग ऑनलाइन है, नेपोटिज्म एंड लॉबिंग. आपको लगता है कि आने वाले जनरेशन के लिए, फ्यूचर के लिए ये प्रॉब्लम होगा, जो हमसे भी छोटे लोग हैं उनको एस्टैब्लिश होने में इससे दिक्कत आएंगी? जैसे मैंने, हम अगर देखें अपने कथक नृत्य का इतिहास देखें, वी सी द हिस्ट्री, सो इट्स स्टार्टेड द टेंपल्स. जब मंदिरों में होता था एक सर्टेन तरीके से होता था, एंड देन व्हेन इट शिफ्टेड टू द कोर्ट्स, द ट्रांजिशन टाइम, सो इट वाज सो डिफिकल्ट पीरियड फॉर द डांसर्स हु वर पर्सुइंग दैट. सडनली यू हैव टू परफॉर्म फॉर किंग्स ऑल, इट्स टोटली द स्ट्रक्चर इज डिफरेंट. उसके बाद वो हमारे इंडिपेंडेंस के बाद प्रोसिनियम स्टेजेस पे आ गया, अगेन चेंज, बिकॉज पहले हमें राजाओं का आश्रय मिल रहा था, नाउ यू आर ओन और आपको अपने आप उस चीज़ को करना है और इस्टेब्लिश भी करना है कि ये डांस एंड म्यूजिक इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट की से परस्यू करना चाहिए, इसको रेस्पेक्ट मिलना चाहिए. अगेन वी आर इन दैट सेम स्टेज, नोबडी प्रेडिक्टेड कि ऐसा कुछ होगा. तो नाउ वी हैव दिस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म, जैसा आप बता रहे हैं बिल्कुल सही है कि दिस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म इज गुड फॉर, मे बी गुड फॉर फ्यू पीपल, मे बी इट्स नॉट एप्लीकेबल फॉर पीपल एट ऑल, जैसे कि जो टेक्निकल वर्क करते हैं या फिर जो फोक डांसर्स ये या उन लोगों के लिए लोग ऑनलाइन नहीं आ सकते, इट्स वेरी डिफिकल्ट. तो जो यंगर जनरेशन है उनके लिए अगर वो सोचेंगे कि वॉट इज देयर टू डू इन द फ्यूचर, तो हैव टू फाइंड अ वे. जैसे फॉर एग्जाम्पल वी कैन क्रिएट, हम पहले आपस में शुरू कर सकते हैं कि वी कैन डू सम वर्कशॉप्स काइंड ऑफ थिंग, एंड वी कैन कॉल फ्रॉम द आर्टिस्ट एंड वो लोग हर कुछ जो स्टूडेंट्स हम गैदर करें उनसे अ सर्टन अमाउंट ऑफ कुछ फीस एंड समथिंग कुछ ले सकते हैं, एंड देन वी कैन प्रोवाइड दैट वी कैन गिव टू द आर्टिस्ट एंड दिस वे. एंड वन मोर थिंग हियर आई विल से दैट आई डोंट फील नेगेटिव अबाउट इन सिचुएशन. Thanks to Inni ji, Mahua ji, Murad ji, Fateh ji, that this kind of interaction sessions they are doing. Because of these sessions, we are able to reach to people. People are listening, viewers are listening, the promoters are listening, government will be listening. Agar ye jitna hota rahega, hamari awaaz tak pahunchegi, so they will understand the importance of that. And then in no time, in a matter of short time, I feel like that they will, promoters will come up with different ideas, mein wo support kar sake dancers ko, younger generation ko, ya jo bhi hai, jo is field mein hai. So, ek cheez badalti hai to thoda waqt lagta hai usko phir se stabilize hone mein, but I think there will be ways. So, hum bhi khud is tarike kar sakte hain. It's a very nice thing to like, get discussions hum karte hain and sharing of these thoughts. So, this kind of अशोक जैन जी का एक क्वेश्चन है. नमस्कार अशोक जैन जी, थैंक यू फॉर जॉइनिंग अस. अ क्वेश्चन फॉर बोथ, व्हाइल लॉट ऑफ कोरियोग्राफी एंड ग्रुप प्रोडक्शंस आर हैपनिंग, नथिंग रॉन्ग, बट हाउ इम्पोर्टेंट इट इज टू ट्रेन अ डांसर एज अ सोलोइस्ट, इवन इफ वन इज एक्सटेंसिवली परफॉर्मिंग इन ग्रुप्स? मनीषा जी, आपका दोनों के लिए क्वेश्चन है, whoever wants to answer. नहीं नहीं, आप मेन आर्टिस्ट हैं आज, मैं बात से आऊंगी. नमस्ते अशोक, थैंक यू सो मच. ये बहुत इम्पोर्टेंट क्वेश्चन पूछा आपने कि इट्स ट्रू दैट हम जब किसी को ट्रेन करते हैं स्टूडेंट्स को, इफ दे आर परफॉर्मिंग इन अ ग्रुप, कि उनको सोलोइस्ट के लिए भी अलग से क्या अलग ट्रेनिंग मॉड्यूल होना चाहिए और किस तरीके की कैसा होना चाहिए. जैसा अभी गौरी ने बताया कि हम ड्यूरिंग आवर ट्रेनिंग टाइम वी यूज टू परफॉर्म आउट ऑफ ग्रुप कोरियोग्राफीज एंड प्रोडक्शन, इट हेल्प्ड अ लॉट बिकॉज फर्स्ट थिंग इज यू नीड अ स्टेज एक्सपोजर. द मोर यू गो ऑन स्टेज यू गेट यूज टू इट, हाउ टू परफॉर्म, सी हाउ टू अंडरस्टैंड द स्टेज एंड द म्यूजिशियंस एंड म्यूजिक एंड लाइटिंग साउंड, सो दैट हेल्प्स अ लॉट. For being a soloist, along with that, this helps a lot. Along with that, you have to know more, you have to have in-depth knowledge about your art form. सिर्फ एक रियाज करना या उसको लेके एक ताल की बंदिशों को आप बहुत एक घंटे तक कर रहे हैं, सिर्फ दैट इज नॉट एनफ. यू शुड नो द थ्योरी, यू शुड नो द डेप्थ, व्हाट
लॉजिक बिहाइंड एनी बंदिश यू आर डूइंग और एनी काइंड ऑफ व्हाई वी आर डूइंग आमद और व्हाई वी आर डूइंग लड़ी और एवरीथिंग एंड देन यू डू. सो जब आप स्टेज पे एज अ सोलिस्ट करेंगे तो ये दैट विल नॉट बी अ कॉपी ऑफ योर टीचर, इट विल बी योर ओन, यू विल हैव योर ओन आइडिया. साइमल्टेनियसली दोनों का डेवलपमेंट तरीके से होता है. सो दैट इज द प्रोसेस. सो द पीपल शुड वर्क लाइक दैट. एब्सोल्युटली. हाउ नाइस. मैं बिल्कुल सहमत हूँ मोनिसा से. और नमस्ते अशोक जैन जी. और सबसे इम्पोर्टेंट है ग्रुप परफॉर्मिंग के लिए कि क्यों आप कथक की इनसे मैं पास आउट होके निकलूंगी और लोग मुझे सोलो दे देंगे, ऐसा नहीं हो सकता है. वो बिल्कुल ही ना है एक तरह से. जब तक कि मैं कथक केंद्र में एज ए स्टूडेंट रह के सोलो ग्रुप सभी में नहीं पार्टिसिपेट करूँ, इट्स नॉट पॉसिबल फॉर एनी ऑर्गेनाइजर टू पिक यू एज अ सोलोइस्ट. सो ये बहुत इम्पॉर्टेंट है कि जब मैंने अपने बड़े सीनियर्स से या गुरुओं से पूछा है तो उन्होंने यही कहा कि हम पहले ग्रुप्स में ज़्यादा परफॉर्म करते थे और ऑर्गेनाइजर्स जो वहाँ देखने आते थे प्रोग्राम हमें वो ग्रुप से पिक करते थे कि वो बहुत अच्छी है, वो बहुत अच्छी है या वो बहुत अच्छा है, और इस तरह से सोलोइस्ट तैयार होता है. आई हैव अ बिग डाउट कि सोलोइस्ट के लिए अलग ट्रेनिंग होती है और ग्रुप डांसर के लिए अलग ट्रेनिंग होती है. बट आई मस्ट टेल यू कि ग्रुप में जो डांस करता है उसके अंदर एक डिसिप्लिन होती है जो कि आपको मेंटेन करना होता है. और एज अ सोलोइस्ट आप अकेले मंच पे हैं, आप रानी हैं मंच की. सो आप जैसे चाहे आप मूव कर सकते हैं, जैसे चाहे मूव का मतलब मेरा बेताला से नहीं है या क्रिएटिविटी से बाहर जाने का नहीं है अपने लय और ताल से, बट ऑफकोर्स स्पेस की मैं बात कर रही हूँ. और आप बिल्कुल स्वच्छंद हैं मंच पर, आप जैसे चाहें, आपको कोई जज नहीं करेगा. जो जजमेंट है वो सिर्फ आप तक सीमित है, पूरी जो ऑडिटोरियम के लोग हैं सिर्फ आपको देखने के लिए हैं. सो देयर इज अ डिफरेंस एब्सोल्युटली. लेकिन कोई खास ट्रेनिंग नहीं दी जाती है. एंड डांसर ऑफकोर्स मैंने पहले भी कहा था और अभी भी कि एक इंडिविजुअल आर्टिस्ट के ऊपर डिपेंड करता है कि वो अपना को कैसे इन्हांस करना चाहता है. और जो मेरी पर्सनल जो मेरी सोच है, मैं बहुत खुश थी क्योंकि कई बार मुझे स्टिग्मा लगा कि ये ग्रुप में ज़्यादा डांस करती हैं. सो वो किसी की चॉइस नहीं होती है. ऑफकोर्स आप जब तक सामने वाले को मौका ही नहीं देंगे वो कहाँ से मंच पे एज अ सोलोइस्ट आए. एंड ऑफकोर्स ये तो बहुत बड़ा आपके पास खुद का ही अशोक जी एग्जाम्पल है कि आप स्टैब्लिश आर्टिस्ट बिस्मिल्ला खा अवॉर्डी या वर्कशॉप डेमोन्स्ट्रेशन के लिए जब तक वो दूरदर्शन से इम्पैनल ना हो, बहुत सारे क्राइटेरियाज है आपके स्ट्रिक्ट वे के में भी जाने के लिए. इट मीन्स यू वांट स्टैब्लिश गुड और जो कि अब बस चुका है, रस पूरे अच्छी तरह से वो पिस चुका है अपने लाइफस्टाइल में, तभी आप उनको मौका देते हैं. सो इट्स अ बेस्ट एग्जांपल स्पिक मेकर से बढ़िया जिसको आप एक तरह से आप हैं उसमें और हेड करते हैं. और आर्टिस्ट सिलेक्शन आपका बहुत होता है तो उसमें आप चूज ही ऐसे करते हैं कि एक वेल एस्टैब्लिश आर्टिस्ट को एज अ सोलोइस्ट आप लेक्चर डेमोन्स्ट्रेशन के लिए बुलाते हैं या वर्कशॉप डेमोन्स्ट्रेशन के लिए बुलाते हैं. थैंक यू. वेरी वेल सेड. एक इसी कॉन्टेक्स्ट में मेरा क्वेश्चन था बिकॉज मैंने म्यूजिक का काफ़ी यू नो फॉलो किया है. म्यूजिशियन मैंने सीखा, पियानो सीखी है, थोड़ी बहुत पियानो सीखी थी, तबला सीखा है एंड यू नो सरोद मैं अभी सीख रहा हूँ. तो क्या कोई ऐसे कोर्सेज भी होते हैं जिसमें कोरियोग्राफी करनी सिखाई जाए एज अ सोलोइस्ट, या वो फिर आपको एक सिस्टम सिखाया जाता है कि ये कोर्स है जिसमें कोरियोग्राफी का कोई वो नहीं होता कि जब बाहर निकलते हैं आप एक डांसर तो हैं लेकिन आपको वो याद चीजें ही पता है. हाँ जी, आपने स्टेज पे जाके बोल दी मेरे गुरु ने ये उन्होंने कंपोज किया था क्योंकि या उन्होंने कोरियोग्राफ किया था और मैं उसे परफॉर्म कर रहा हूँ. क्या कोरियोग्राफी की, क्योंकि मैंने बॉम्बे में ये देखा था कि मैं जब शूट करने गया था एक बारी, वहां एक ऑर्गेनाइजेशन में मैंने शूट किया था तो वहां पे एक सेक्शन था जो म्यूजिक कंपोजिंग सिखाता था. ऑलरेडी म्यूजिशियंस को ये सिखाते थे कि म्यूजिक को कंपोज कैसे करना है, उसके कोर्सेज थे यू नो. तो ऐसा कुछ डांस में भी है कि कोरियोग्राफी सिखाते हो सोलोज की? मनीषा जी, आप एक्चुअली हाँ जी, कोरियोग्राफी जो है
ये सिर्फ एक ग्रुप प्रोडक्शन की कोरियोग्राफी नहीं होती. व्हेन यू आर डूइंग अ सोलो रिसाइटल आल्सो दैट इज आल्सो वन काइंड ऑफ कोरियोग्राफी. इवन इफ इट इज वो स्पॉन्टेनिटी इज देयर इन कथक दैट हम उपज करते हैं हाउ मे बी हम खुला रख सकते हैं बट देन आल्सो देयर शुड बी अ स्ट्रक्चर. एंड व्हेन वी आर टॉक अबाउट द प्रोडक्शन तो कोरियोग्राफी इज नॉट सडनली आपके माइंड में कि टुमारो यू विल गो एंड यू विल कोरियोग्राफ. There is a certain pattern. So there are courses and there are like in Bangalore, in that institute, it's there. There is a certain course where you will learn step by step how you have to do the scripting first. First you have the theme or you have given a theme. You have to do the scripting. Then you have to think about the music, how to do about it. Then you think about how many characters and what dance. Not only maybe you need some folk also, or maybe you need some martial art, or with along with Kathak, maybe some other dance forms also, or maybe only Kathak or something. You have to think that what else is required. Mm-hmm. Then totality kare, and then the most important thing is, jaise during a choreography dancer ek saath music ke saath kaam kar rahe the from the very first day. और लास्ट डे में हम एक्सपेक्ट करते हैं कि जो हमारे स्ट्राइक कर रहे हैं या जो हमारी जो फोटो कर रहे हैं या हमारे जो साउंड करेंगे वो लास्ट डे प्रोग्राम से एक दिन पहले देखें और काम खत्म. दैट इज दे आर पार्ट ऑफ अ कोरियोग्राफी. दे शुड बी ऑल्सो देयर ड्यूरिंग द प्रोसेस. देन ओनली लास्ट में जाके जब वो प्रोडक्शन होगा सो इट विल बी अ कम्प्लीट थिंग. तो ये एक ट्रेनिंग प्रोसेस है. सो इट शुड बी मोर इन डिफरेंट प्लेस. वी शुड arrange this kind of courses or short seminars or workshops so that the dancers should know ki choreography was it's not just like movements and sequence ko bas bana dena hai. It's a very depth thing. Very true. Ye mere khayal Shrikant ji ka comment hai. Wonderful session, thanks to Ini ji if I'm not wrong. Haan ji, I have never met him but I see his pictures. I keep on seeing his posts of lights. Someday hope to work with him. He's fabulous. He's fabulous and very nice human being. Aap travel karte hai to aapko logo ke baare mein pata chalta hai. And I travel with him South Africa. He is quite helping also. Apart from stage, aap manch ke bahar bhi, and we can always see on social media jis tarah se Kerala mein baadh aaya aur baaki cheeze aur ye lockdown hua shuru mein jis tarah se केमियो लाइट्स के तरफ से ये हेल्प करते हैं सोसाइटी के तरफ जो इनका एक हेल्पिंग नेचर है दैट इज यू कैन मेक आउट हाउ ही इज. सो ही इज डूइंग अ लॉट. मुराद भाई ने क्वेश्चन पूछा है व्हिच इज अगेन काफी लंबा है. आजकल ऑर्गेनाइजेशन और ऑर्गेनाइजर्स डिसाइड करने लगे हैं कि कौन सा कलाकार अच्छा गा रहा है, बजा रहा है या नृत्य कर रहा है. बिकॉज ऑफ देयर ओन इश्यूज वो किसी भी कलाकार की बुराई करने लगते हैं. आपको लगता है कि ऐसे लोग आर्ट फ्रेटर्निटी वायरस की तरह हैं? भाई साहब वायरस का तो नाम ही ना लें अभी. वायरस ने तो परेशान कर रखा है. वायरस ने तो अभी तो एक छींक भी आ जाए कहीं पब्लिक में, अगर ऑडिटोरियम में कहीं प्रोग्राम हो गया और किसी ने छींक दिया तो डांसर तो वहां अकेले रह जाएंगे, बाकी लोग भाग रहे होंगे. महुआ जी ने कमेंट किया था विच मेरे हिसाब से ग्रुप में परफॉर्म करना बहुत जरूरी है क्योंकि वही वही से आपको बहुत मजबूती मिलती है अकेले खुद को हजारों लोगों के सामने लाने की. तो ये तो आप लोगों का पर्सनल एक्सपीरियंस है क्योंकि मैं जब स्टेज पे गया था तो मैं तो अकेला ही डर गया था. जैसे मैंने पहले भी बताया कि चार कैमरा एक साथ चार लोग कैसे जाएंगे ना, आप ग्रुप में काम कैसे कर सकते हैं. बाकी हमें बहुत कुछ पता है दिल्ली फोटोग्राफर्स के बारे में. आप उस रग पे हाथ ना रखें तो तो बेहतर होगा. बट दिस इज कि मुझे याद है कि जब ये कथक केंद्र में थी और इतना बढ़िया इनका क्लास जब चलता था, एक स्ट्रॉन्ग इनका बैच था, काफी बड़ा था. और मुझे याद है कि ये डांस ही भी उतना बढ़िया करती थी एंड आई वाज सो जेलस, सुपर जेलस कि गाती भी उतना बढ़िया थी. ये लोग प्रॉपर प्रोग्राम करते थे, कथक केंद्र का शो, प्रॉपर तबला का शो करती थी मऊ दीदी और मनीषा. सो इट वॉज सो इंस्पायरिंग क्योंकि मुझे लगा कि ये क्या है, आदमी सब जगह इतना बढ़िया काम कैसे कर रहा है. और इनके क्लास के बच्चे, आई एम श्योर आप जो कॉमेंट्स आए थे पहले भी पीयूष, धीरेन्द्र, दीपक की तरफ से कि इतने इंस्पायर्ड रहते थे सब मोनिसा से
कि आई मस्ट टेल यू इन यहाँ पे एंड कि इस प्लेटफॉर्म पे कि मुझे कई बार ऐसा लगा एक पॉइंट के बाद में कि सब मोनिसा की तरह डांस कर रहे हैं एंड दिस इज वेरी फ्रॉम बॉटम ऑफ माय हार्ट आई मस्ट टेल दिस टू दिस प्लेटफॉर्म कि मुझे लगता था कि मोनिसा से लोग कितना इंस्पायर्ड है उसके काम से. सो मैं पूछना चाहती हूँ मोनिसा से कि व्हाट इज योर मैसेज टू योर जूनियर्स और एनी यंग वंस. My message to all the students, well, that's what I'm talking for last one hour, कि जिस प्रकार से ये journey में हम बहुत कुछ सीखते हैं, करते हैं, देखते हैं, experience करते हैं, इसी तरीके से हर एक student, हर एक instead of jumping from here to there, or you have first be at one place, एक जगह पे सीखें, अपना base तैयार करें. आपका अगर नींव मजबूत होगी तो उसके आगे आप कहीं भी सीखते हैं, कुछ भी कर सकते हैं. वो नींव मजबूत होने से पहले ही आप एकदम से उछलने लगते हैं. सो ये थोड़ा सा आप यू शुड बी केयरफुल, ये तो ज़रूरी है स्टूडेंट्स को समझना. दूसरी चीज़ है कि अभी तो सोशल मीडिया एंड सब कुछ के साथ इतना कुछ इनको मिलता है, एक्सपोजर एंड ऑल दैट. सो हैव पेशेंस एंड विद दैट कीप यू वर्किंग, सो इट विल हेल्प देम एंड मेक एस्टैब्लिश देम इन लॉन्ग रन. यही मैसेज सभी स्टूडेंट्स को. वेरी वेल सर, थैंक यू. Or I think we have covered 1.5 hour, which is quite a lot of time. And thank मैं तो सबको thank you कहना चाहूँगा जितने लोगों ने भी join किया, जितने लोगों ने अभी भी join किया हुआ है. We have around 70 people who are watching it. So 70 people मेरा मतलब है अगर हम IIC में बैठे हो तो 70 का मतलब बहुत सारे लोग हमें सुन रहे हैं. तो मेरा तो which is quite धीरेन्द्र भाई धीरेन्द्र भाई का ही क्या है, दैट्स द रियल डेफिनेशन ऑफ एक्सपोनेंट व्हेन यू गेट रियल फॉलोअर, इजंट इट? एब्सोल्युटली बिल्कुल. और थैंक यू अगेन मोनिशा जी फॉर जॉइनिंग अस, थैंक यू अगेन गौरी जी. आपका आपने मेरे नाम के आगे जी नहीं लगाया था, लेकिन मैं आपके नाम के आगे हर बार जी. नहीं बट थैंक यू सो मच अगेन फॉर अग्रीइंग ऑन सच शॉर्ट नोटिस आप लोगों ने. एंड अगेन मोनिशा जी भी गौरी जी के साथ उस दिन मेरी 2 घंटे बात हुई थी एंड विच वॉज लाइक यू नो मेरे को इतनी इन्फॉर्मेशन इतनी इंसाइट्स मिल रही हैं कि मुझे लग रहा है कि जब मैं स्टेज पे आप लोगों को दोबारा से शूट करूंगा तो आई माइट बी एबल टू गेट बेटर पिक्चर्स बिकॉज आई हैव मोर यू नो मोर मोर बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन मोर हिस्ट्री एंड वो चीज में मजा आता है फिर यू नो when you know the person who you're photographing and obviously new में भी ठीक है but it kind of helps and which is very very bahut zyada to nahi bol raha but which is very this is very interesting and main bhi karna chahungi ji main chup hota hu aap kariye ji ek bahut mysterious cheez hai monisa ke liye ki inke bag mein aur inke car se aapko duniya ki jo cheez chahiye wo mil sakti hai kisi ke liye ye mana nahi karenge. हर चीज इनके पास अवेलेबल होता है, ये सबको पता होना चाहिए. शी विल नेवर से नो एंड दिस इज फ्रॉम माऊ दीदी आल्सो, फॉर माऊ दीदी आल्सो. कुछ भी मांग लो, ट्रैवलिंग के समय हो या कार में बैठी हो या इनके साथ कहीं भी जा रहे हो, इनके पास सारा सामान उपलब्ध होता है. चाय के साथ चाय सब कुछ होगा इनके पास. तो आपका ऐसा तो नहीं है, अभी मैं कुछ दिन पहले महाभारत का एक एपिसोड देख रहा था जिसमें कर्ण दानवीर कर्ण कहते हैं जब सूर्य की पूजा करके आते हैं तो उनसे कोई भी कुछ मांगता है तो वो मना नहीं करते. यू कैन गो टू हर, यू कैन गो टू मोनिशा. दैट्स इंटरेस्टिंग मोनिशा जी, अब जब भी हम नेक्स्ट मिलेंगे सोच लीजिएगा. तो मैं भी आपका धन्यवाद दूंगी इन्हीं आपको और महुआ जी राज इनिशिएटिव है इस तरीके से आज इसके साथ बात करने का. इट्स अ वेरी वेरी पॉजिटिव एंड इट्स अ वेरी एनरिचिंग फॉर द व्यूअर्स, फॉर द आर्टिस्ट, फॉर एवरीवन. एक्चुअली एवरीवन गेट्स अफेक्टेड डिफरेंट इन डिफरेंट वेज. थैंक यू गौरी, यू आर आल्सो सच अ वंडरफुल आर्टिस्ट, ऑलवेज लव टू वर्क विद यू एंड ये हमारा चलता रहेगा साथ. और मैं सिर्फ एक लास्ट बात पूछना चाहूंगा जो मुझे पता नहीं चली. आप दोनों में से सीनियर कौन था कथक केंद्र में? कोर्स वाइज मोनिसा ज्यादा सीखी है और अच्छा मेरे ख्याल से वो ज्यादा सीखी है.
बट मैं क्योंकि डायरेक्ट ऑनर्स में आई थी तो मेरे को जल्दी भगा दिया अच्छा। केंद्र से, बट वो ज्यादा सही है केंद्र में। अच्छा चलिए, थैंक यू सो मच गौरी, थैंक यू सो मच गौरी आपका अगेन फॉर जॉइनिंग अस सबके। मनीषा जी के पास, फतेह भाई कह रहे हैं मनीषा जी के पास जादू की छड़ी। जी जी प्लीज। या आई एम गोइंग टू से थैंक्स टू द व्यूअर्स आल्सो, बिकॉज़ जो व्यूअर्स अभी देख रहे हैं और जो बाद में भी देखेंगे, बिकॉज़ अल्टीमेटली यू नो दे हैव एक्सेप्टेड दिस चेंज, दे चेंज इज इनेविटेबल एंड चेंज इज द ओनली थिंग व्हिच इज कांस्टेंट। तो जो ऑडियंस है यही इनके लिए, हम जब हम भूमि प्रणाम, जब हम नृत्य शुरू करते हैं भूमि प्रणाम में, सबसे पहले हम दर्शकों की तरफ दिखाते हैं, फिर भगवान, उसके बाद फिर भूमि। तो फिर ये लोग बहुत खास होते हैं हमारे लिए, एंड यू आर गिविंग योर टाइम एंड यू आर हियर्स, एंड दैट्स व्हाई आई थैंक ऑल ऑफ देम। और मैं अपना ये सेशन एक खूबसूरत गजल के साथ खत्म करना चाहूंगी जो हरिहरन जी ने गाई है आज के समय की। क्या बात है, सही अगर please, thank you so much. इजाजत हो तो। जी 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 प्लीज प्लीज इरशाद बोलते हैं। झूमले हंस बोल ले ताकी अगर है जिंदगी, झूमले हंस बोल ले प्यारी अगर है जिंदगी, सांस के बस एक झोंके का सफर है जिंदगी, झूम ले हंस बोल ले जिंदगी में जो भी करना चाह रहा है कर उसे, क्या खबर बरसों की है या लम्हा भर ये जिंदगी, झूम ले हंस बोल ले। थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग एंड थैंक यू एवरीबॉडी, एंड मिलेंगे फिर कल। थैंक यू गौरी, आप आए और आपने टाइम निकाला, थैंक यू सो मच। मैं फिर ज्वाइन करूंगा 16th कल, अगर आप लोग फ्री हो तो थोड़ी देर ज्वाइन करिएगा। मुराद भाई डॉक्टर अनीश प्रधान जी के साथ बात करेंगे लाइव ऑनलाइन, विच इज अ वेरी, आई एम श्योर विच इज गोइंग टू बी अ वेरी इंटरेस्टिंग सेशन, और मैं तो बैठ ही जाऊंगा बस उस टाइम कंप्यूटर के आगे। एंड मैं भी एक छोटी सी लाइन बोलना चाहूंगा, थोड़ी सी इंस्पायरिंग इंग्लिश में, जो मैंने पिक्चर में सुनी थी कि उसमें आप लोगों से बात करके मुझे जहां तक वो आता है कि not everybody can become a great artist, but a great artist can come from anywhere. So, iski koi wo nahi hai ki koi kisi ka gharana ho ya kisi ka na ho ya kisi ka kuch ho. Jisko upar wale ne wo cheez deke bheja hai, wo to bahar aa jayegi. And thank you so much, and namaskar and good night to everybody. Thank you Manisha ji again. Thank you Gauri. Thank you so much. Thank you so much. Thank you. Bye.